डॉक्टर विश्वरंजन मिश्रा ऑफ उत्कल यूनिवर्सिटी बाणी विहार इज द रिसोर्स पर्सन टुडे। टुडेज टॉपिक इज अबाउट कंपनी डायरेक्टर्स देयर फंक्शंस राइट्स रेस्पॉन्सिबिलिटीज अपॉइंटमेंट टाइप्स एटसेट्रा। आई थिंक डॉक्टर मिश्रा आई एम करेक्ट विथ व्हाट एवर आई सेड नाउ। यस सर, यस सर। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड that how a company is created, why a company is called an artificial juridical person or legal person. Being a legal entity, we have also discussed that company is born out of law, survived out of law, as well as died out of law. So when company is formed as a legal entity or created by incorporation, then at the helms of the affairs of the company, directors are appointed. Those directors are also appointed as per the provisions of Company Act or Company Law. There are different types of directors again. The first director, additional director, ad hoc director, de facto director, shadow director, omen director, resident director, there are various types of directors. Why so many types of directors are required as per the law? And under what circumstances they are appointed? What are their rights and responsibilities? How they function in a broad legal framework? All these things, friends, we will be discussing today, and we are happy that, as well as grateful to Dr. Viswaranjan Mishra for sparing his valuable time and coming to our fold in this forum to discuss about all these things. I also thanks all the learners, those who are online today, and I also thank Nishant and Hirut Maharana, my colleagues, who are supporting us. Okay, once again, let us go ahead with today's class and let us see what Dr. Viswaranjan Mishra has to say about all these things. Thank you, sir. I once again thank you, sir. You please thank you. Take over the class. All is yours. And okay. We are thank you. Patiently watching and hearing to you. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you. So, friends, in our last class, we have discussed regarding company. Company is a separate type of business which is owned by shareholders. A company ka malik shareholders hota hai. Lekin shareholders bahut sare ho sakte hain. Wo sare log company ko chala nahi sakte. Isiliye company ko chalane ke liye shareholder log kuch logon ko select karte hain to manage the company through voting. And those person which are selected and elected by the shareholders to manage the company or manage the affairs of the company are known as directors. So directors are the person who manage a company. Suppose there are five directors who are selected by shareholders to manage a company. Combinedly, they are known as board of directors. So today we will discuss in case of what is director, what are their power, duty, responsibility, all these things. So next slide, please. Next slide. Okay. So in today's class, we'll discuss unit 16, 17 and 18 of block 4. And unit 16 deals with director's legal position, 17 director's power and responsibility, and 18 members and their rights. So we'll go one by one. So first, next slide. First, we'll discuss what is a director, who is a director. So we have already discussed directors are the person who are appointed, who are selected and elected by the shareholders to direct or supervise or to manage the affairs of a company. Now please see, combinedly all the directors are known as board of directors. Company Act bolta hai, director ek aisa aadmi hai who occupy the position of a director. Okay, so there are certain directors who are not elected by the shareholders, but those who will be
डीम्ड टू बी डायरेक्टर, वो डायरेक्टर शेयर होल्डर के द्वारा अपॉइंटेड नहीं है, लेकिन उनको हम डायरेक्टर मान लेते हैं। क्यों मान लेते हैं? फॉर द पर्पज ऑफ लॉ, बिकॉज दे ऑक्युपाई द पोजिशन ऑफ ए डायरेक्टर। सो कंपनी लॉ बोलता है जो आदमी डायरेक्टर का पोजिशन ऑक्युपाई करता है उसको हम डायरेक्टर्स बोलते हैं, या डीम्ड डायरेक्टर हम देखेंगे जिसमें शैडो डायरेक्टर है, डिफैक्टो डायरेक्टर है, हम उसके बारे में धीरे धीरे बात करेंगे। कंबाइनली ऑल द डायरेक्टर्स आर नोन एज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट वी विल डिस्कस रिगार्डिंग नंबर ऑफ डायरेक्टर्स, एक कंपनी में कितने डायरेक्टर हो सकते हैं। जनरली 149(1) ऑफ द कंपनी एक्ट डील्स विद नंबर ऑफ डायरेक्टर्स। ये बोलता है एक पब्लिक कंपनी में मिनिमम 3 डायरेक्टर होना चाहिए, और एक प्राइवेट कंपनी में मिनिमम 2 डायरेक्टर होना चाहिए, और एक वन पर्सन कंपनी या ओपीसी में एक डायरेक्टर होना चाहिए। तो मिनिमम डायरेक्टर कैन बी पब्लिक कंपनी 3, प्राइवेट कंपनी 2 एंड ओपीसी 1। सो व्हाट इज द मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर, एक कंपनी में मैक्सिमम कितना डायरेक्टर होना हो सकते हैं। कंपनी एक्ट बोलता है एक कंपनी में मैक्सिमम डायरेक्टर 15 हो सकते हैं, लेकिन अगर कंपनी स्पेशल रिजोल्यूशन अपने शेयर होल्डर्स के मीटिंग में पास कर दे तो 15 से ज्यादा डायरेक्टर भी कंपनी अपॉइंट कर सकता है। तो बिना स्पेशल रिजोल्यूशन पास किए हुए मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स 15 है, लेकिन स्पेशल रिजोल्यूशन पास करके ये जो मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स है इसको ज्यादा किया जा सकता है। और एक चीज है, कंपनी एक्ट बोलता है हमारे कंपनी में जितने डायरेक्टर होंगे उसमें एक डायरेक्टर रेसिडेंट डायरेक्टर होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज ए रेसिडेंट डायरेक्टर। रेसिडेंट डायरेक्टर का मतलब एक ऐसा का डायरेक्टर हो जो जो कि इंडिया में प्रीवियस कैलेंडर ईयर में 182 डेज रहे। 182 डेज रहे मतलब ऐसा डायरेक्टर नहीं हो सकता है कंपनी में, कंपनी में सारा का सारा डायरेक्टर्स इंडिया के बाहर में, ऐसा नहीं हो सकता है। कंपनी एक्ट बोलता है मिनिमम एक डायरेक्टर आपका कंपनी का प्रीवियस कैलेंडर ईयर में 182 डेज इंडिया में रहना चाहिए, जिसको बोलते हैं रेसिडेंट डायरेक्टर। इसका मतलब कंपनी लॉ बोलता है आपका जितना डायरेक्टर्स है उसमें एक डायरेक्टर रेसिडेंट होना कंपल्सरी है। Next, we will discuss regarding types of directors. There are different types of director. We will discuss first director, additional director, casual director, ad hoc director, alternate director, executive and non-executive director, rotational director, woman director, independent director, shadow director, de facto director. What are these type of directors? We will discuss one by one. So next slide. फर्स्ट विल स्टार्ट विथ फर्स्ट डायरेक्टर। हमको पता है फर्स्ट डायरेक्टर कंपनी का पहला डायरेक्टर को प्रमोटर अपॉइंट करता है। हु इज अ प्रमोटर? प्रमोटर इज अ पर्सन हु प्रमोट्स अ कंपनी। जनरली प्रमोटर फर्स्ट डायरेक्टर को अपॉइंट करता है। कब अपॉइंट करता है? कंपनी इनकॉर्पोरेशन के बाद उसको अपॉइंट किया जाता है। कंपनी इनकॉर्पोरेशन के इमीडिएटली आफ्टर इनकॉर्पोरेटिंग कंपनी द फर्स्ट डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी आर अपॉइंटेड बाय प्रमोटर्स। ये जो फर्स्ट डायरेक्टर कौन होंगे कंपनी का, उसका नाम कंपनी का आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा होना चाहिए। मैं बताया था कंपनी में इनकॉर्पोरेशन के टाइम में दो डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला डॉक्यूमेंट था मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, दूसरा डॉक्यूमेंट था एक्टिव बिल ऑफ एसोसिएशन। ये दोनों डॉक्यूमेंट आपको डिपॉजिट करना पड़ता है आरओसी के पास जब आप कंपनी बनाना चाहते हैं। तो वही आर्टिकल में आपको लिखना पड़ेगा आपके कंपनी का फर्स्ट डायरेक्टर कौन होंगे। हमें क्लियर? अगर आप वो आर्टिकल में फर्स्ट डायरेक्टर के बारे में कुछ नहीं लिखे हैं तो कंपनी एक्ट बोलता है आपका जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होंगे उसको जो सब्सक्राइब किए होंगे, सब्सक्राइब मतलब हु आर द पर्सन हु सब एसोसिएशन क्लॉज में मेमो में लिखा होता है हु आर द पर्सन हु सब्सक्राइब टू द मेमो, वो साइन भी करते हैं। तो उसमें से जो सब्सक्राइब किए हैं और इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल है मतलब सपोज राम श्याम और एबीसी कंपनी लिमिटेड मिलकर एक कंपनी की, तो इस ये तीनों सब्सक्राइब किए हैं राम श्याम एबीसी लिमिटेड। तो एबीसी लिमिटेड इंडिविजुअल नहीं है, राम और श्याम इंडिविजुअल से। अगर आर्टिकल में फर्स्ट डायरेक्टर के बारे में नहीं लिखा हुआ है सब्सक्राइबर टू दी मेमो राम श्याम एंड एबीसी लिमिटेड में से इंडिविजुअल कौन है? राम और श्याम, ये दोनों फर्स्ट डायरेक्टर होंगे।
हमें क्लियर। सो फर्स्ट डायरेक्टर कौन होगा? फर्स्ट डायरेक्टर ये हो सकता है जो प्रमोटर अपॉइंट करता है, उसका नाम आर्टिकल में लिखा जाता है। अगर आर्टिकल में कुछ नहीं लिखा गया है, द सब्सक्राइबर टू द मेमो हु आर इंडिविजुअल्स विल बी फर्स्ट डायरेक्टर। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड इज रिगार्डिंग एडिशनल डायरेक्टर्स। सो नेक्स्ट वी विल डिस्कस रिगार्डिंग एडिशनल डायरेक्टर। तो अभी हम बात करेंगे एडिशनल डायरेक्टर कौन है। जनरली द एडिशनल डायरेक्टर्स आर अपॉइंटेड बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स फ्रॉम टाइम टू टाइम। हमें क्लियर? इफ इफ इट इज ऑथोराइज्ड बाय आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। इसका मतलब अगर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा गया है तो ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स किसको अपॉइंट कर सकते हैं? एडिशनल डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकते हैं। लेकिन एडिशनल डायरेक्टर कब तक अपना अपना पोजीशन होल्ड करेगा? नेक्स्ट एजीएम तक। नेक्स्ट एजीएम मतलब नेक्स्ट एनुअल जनरल बॉडी मीटिंग तक ये जो एडिशनल डायरेक्टर जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के थ्रू अपॉइंटमेंट हुआ है तो वो अपना पोजीशन नेक्स्ट एजीएम तक होल्ड करेगा। एक बार एजीएम हो गया तो उसका क्या होगा? उसका टेन्योर खत्म हो जाएगा। फिर उसको रखना ना रखना वो डिसाइड कौन करेंगे? शेयर होल्डर्स करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट इज कैजुअल डायरेक्टर और एडहॉक डायरेक्टर। सपोज एक डायरेक्टर को शेयर होल्डर अपॉइंट किए थे लेकिन वो डायरेक्टर का डेथ हो गया, या नहीं तो वो डायरेक्टर रेजिग्नेशन दे दिया, या नहीं तो वो डायरेक्टर इंसॉल्वेंट हो गया, या नहीं तो वो डायरेक्टर डिसक्वालिफाइड हो गया टू बी अ डायरेक्टर, तो वो डायरेक्टर को पोजीशन में वैकेंसी क्रिएट होगा। तो वैकेंसी इन डायरेक्टर्स पोजीशन इज क्रिएटेड ड्यू टू डेथ, रेजिग्नेशन, इंसॉल्वेंसी और डिसक्वालिफिकेशन ऑफ ए डायरेक्टर। जब वैकेंसी पोजीशन क्रिएट होता है तब वो वैकेंसी को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या कर सकते हैं? अपॉइंट कर सकते हैं एक डायरेक्टर को फिल करने के लिए, जिस डायरेक्टर का नाम होगा कैजुअल डायरेक्टर और एडहॉक डायरेक्टर। ये कैजुअल डायरेक्टर का टर्म कितने तक होगा? ये कैजुअल डायरेक्टर का टर्म उतने तक होगा जिसके बदले में वो आया है। सपोज राम एक डायरेक्टर था, वो डेथ हो गया, तो राम का पोजीशन जितने दिन तक था टर्म, ये जो कैजुअल डायरेक्टर उसके बदले में उसके डेथ के चलते अपॉइंट हुआ, उसका टेन्योर भी उतना ही रहेगा। हमें क्लियर? नेक्स्ट, कैजुअल डायरेक्टर ओवर। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। ऑल्टरनेट डायरेक्टर। व्हाट इज ऑल्टरनेट? ऑल्टरनेट का मतलब एक के बदले एक। ऑल्टरनेट डायरेक्टर क्या बोलता है? ऑल्टरनेट डायरेक्टर बोलता है, सुने, सपोज आपका कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग हो रहा है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग कहां पर हो रहा है? सपोज भुवनेश्वर में आपका कंपनी है, तो भुवनेश्वर कौन से सिटी में है, कौन से स्टेट में है? उड़ीसा में। तो आपका जनरली कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग भुवनेश्वर में उड़ीसा स्टेट के अंदर में हो रहा है। आपके कंपनी में 5 डायरेक्टर हैं। ये 5 डायरेक्टर्स में एक डायरेक्टर का तबीयत खराब हो गया, और तबीयत खराब हो गया, वो बैंगलोर गया ट्रीटमेंट के लिए, और बैंगलोर में ट्रीटमेंट कितना दिन तक करेगा? उसका लगेगा 3-4 महीना लगेगा, 4 महीना लगेगा। तो उस टाइम में कंपनी ऑल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट कर सकता है। तो ऑल्टरनेट डायरेक्टर कब अपॉइंट होगा? अगर एक डायरेक्टर जिस स्टेट में बोर्ड का मीटिंग होता है उस स्टेट से टेम्पोरली एब्सेंट रहता है फॉर ए पीरियड ऑफ मोर देन 3 मंथ, 3 महीने के लिए या उससे ज्यादा के लिए एब्सेंट रहता है, तो उस टाइम में कौन सा? द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एक ऑल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं। लेकिन ये ऑल्टरनेट डायरेक्टर अपॉइंट करने का राइट उनको आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में दिया होना चाहिए। हमें क्लियर? लेकिन अगर एक ऑल्टरनेट डायरेक्टर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट किए थे लेकिन वो जो ट्रीटमेंट करने गया था वो वापस उड़ीसा चला आया, जिस दिन वो वापस उड़ीसा चला आएगा, उड़ीसा के मैटी में जिस दिन वो पैर रख देगा, उसी दिन से ये ऑल्टरनेट डायरेक्टर का टर्म खत्म हो जाएगा। एक्ट बोलता है ऑल्टरनेट डायरेक्टर टर्म ऑटोमेटिकली एक्सपायर्स व्हेन द ओरिजिनल पर्सन रिटर्न्स टू द स्टेट। Am I clear? So this is regarding alternate director. Next, executive and non-executive directors. तो अभी हम बात करेंगे who is executive directors and who is non-executive directors. बेटा executive कौन है? Executive कौन है? Executive जो दिल्ली सूट बूट पहनकर टाई लगाकर ऑफिस में जाता है। Am I clear? He is executive. 10 बजे जाता है, 6 बजे आता है।
समझ में आ रहा है, उसको हम बोलते हैं एग्जीक्यूटिव। इसका मतलब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एक ऐसा डायरेक्टर हुई, वो दिल्ली ऑफिस जाता है और दिल्ली ऑफिस जाकर एक्ट बोलता है, इन्वॉल्व होता है डे टू डे मैनेजमेंट ऑफ द कंपनी। उसका दूसरा नाम है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स का होल टाइम डायरेक्टर्स। हमें क्लियर? तो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स को बोला जाता है होल टाइम डायरेक्टर। इसका मतलब वो अपना पूरा का पूरा समय कंपनी को देते हैं, सुबह आते हैं शाम को जाते हैं। एग्जाम्पल, डायरेक्टर फाइनेंस, डायरेक्टर मार्केटिंग एटसेट्रा एटसेट्रा। इन रियल टर्म दे आर नॉट डायरेक्टर्स, दे आर डायरेक्टर्स, बट एक्चुअली जो डायरेक्टर्स होते हैं वो होते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स। नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स, नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स वो है जो कंपनी का स्ट्रेटेजिक डिसीजंस लेता है। ऑपरेशनल डिसीजंस में जनरली नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स इन्वॉल्व नहीं होते हैं। ऑपरेशनल डायरेक्टर्स डिसीजंस लेने के लिए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स होते हैं, स्ट्रेटेजिक डिसीजंस लेने के लिए नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स रहते हैं। वो कंपनी में कोई एग्जीक्यूटिव पोस्ट होल्ड नहीं करते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स, दे ब्रिंग एन इंडिपेंडेंट वॉइस टू द बोर्ड। आई एम क्लियर? नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो हम बात करेंगे कंपनी में दो तरह का डायरेक्टर रहते हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स एंड नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स। नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स आर ब्रिंग्स इंडिपेंडेंस टू द डायरेक्टर्स। तो नेक्स्ट डायरेक्टर हम बात करेंगे रोटेशनल डायरेक्टर। बेटा व्हाट इज ए रोटेशनल डायरेक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको सुनिए। रोटेशनल डायरेक्टर्स क्या है, ये रोटेशनल डायरेक्टर क्या है, कंपनी एक्ट बोलता है सेक्शन 152, आपके कंपनी में जितने डायरेक्टर्स हैं उस डायरेक्टर से 2/3 ऑफ द डायरेक्टर्स ऑफ ए पब्लिक कंपनी विल बी रोटेशनल डायरेक्टर्स। 2/3 आपके कंपनी में सपोज 18 डायरेक्टर है, तुम बोले, आप बोलेंगे सर 15 तो हो सकते हैं, 15 से ज्यादा हो सकते हैं आर्टिकल अगर आप स्पेशल रिजोल्यूशन पास कर सकते हैं तो 15 से 18 भी हो सकते हैं। तो आपके कंपनी में सपोज 18 डायरेक्टर है, तो 18 डायरेक्टर में से 2/3 ऑफ द डायरेक्टर्स, तो 18 into 2 by 3 कितना होगा रे, 18 into 2 by 3 हो जाएगा 3, 18 into 6 into 2, 12। तो 12 डायरेक्टर्स रोटेशनल डायरेक्टर। रोटेशनल डायरेक्टर मतलब वो लोग बदलते रहेंगे, समझ में, उनका टेन्योर बदलता जाएगा। उसको बोलते हैं, जैसे हमारा दो तरह का है, लोकसभा है राज्यसभा है। लोकसभा में मेंबर्स बदलते नहीं है, 5 साल के लिए फिक्स हो जाते हैं, लेकिन राज्यसभा में रोटेशन होता जाता है, रोटेशन। तो रोटेशनल डायरेक्टर क्या है, एक ऐसा डायरेक्टर्स है जो रोटेशन होगा, जिनका रोटेशन होगा। हमें क्लियर? तो रोटेशनल कंपनी जो एक्ट बोलता है आपके कंपनी का मिनिमम 2/3 ऑफ द डायरेक्टर्स रोटेशनल डायरेक्टर्स होंगे। हमें क्लियर? ये रोटेशनल डायरेक्टर एक बार अपॉइंट होने के बाद री अपॉइंट भी हो सकते हैं। हमें क्लियर? तो रोटेशनल डायरेक्टर्स कैन ऑल्सो बी री अपॉइंटेड। हमें क्लियर? तो कंपनी जैक बोलता है, कंपनी का आर्टिकल बोल सकता है 2/3 नहीं, 2/3 से ज्यादा डायरेक्टर भी हमारा रोटेशनल डायरेक्टर होंगे। तो मिनिमम एक कंपनी में कितना रोटेशनल डायरेक्टर रहेंगे, 2/3 ऑफ द डायरेक्टर्स विल बी रोटेशनल डायरेक्टर्स। बट दीज रोटेशनल डायरेक्टर्स विल बी रिटायर्ड ऑन रोटेशन बेसिस, बट दे कैन बी रीअपॉइंटेड। लेकिन कुर्सी उनको छोड़ना पड़ेगा, एक बार कुर्सी छोड़े फिर उसके बाद रीअपॉइंट हो सकते हैं। इस तरह का डायरेक्टर्स को बोलते हैं रोटेशनल डायरेक्टर्स। जो रोटेशनल डायरेक्टर्स नहीं है उनको बोलते हैं नॉन रोटेशनल डायरेक्टर्स। नेक्स्ट आ गया वुमेन डायरेक्टर। वुमेन डायरेक्टर, आज के डेट में ये जेंडर इक्वालिटी है, तो कंपनी एक्ट बोलता है आपके कंपनीज में एटलीस्ट एक वुमेन डायरेक्टर होना चाहिए। कौन से कंपनी में एटलीस्ट एक वुमेन डायरेक्टर होगा, सारा लिस्टेड कंपनी में, ऑल लिस्टेड कंपनी में एटलीस्ट 1 वुमेन डायरेक्टर होगा। या नहीं तो कोई भी पब्लिक कंपनी हो जिसका पेड अप कैपिटल 100 करोड़ से ज्यादा है, या नहीं तो टर्नओवर 300 करोड़ से ज्यादा है, उस टाइप का कंपनी में क्या होना चाहिए, वुमेन डायरेक्टर एटलीस्ट एक होना चाहिए। उसको बोलते हैं, ये कंपनी जैक 2013 में नया प्रोविजन आया है वुमेन डायरेक्टर। तो आपके डायरेक्टर्स में से मिनिमम एक वुमेन डायरेक्टर होगा, किसमें, लिस्टेड कंपनी में, या नहीं तो पब्लिक कंपनी जिसका पेड अप कैपिटल 100 करोड़ से ज्यादा है, या नहीं तो जिसका टर्नओवर 300 करोड़ से ज्यादा है, वहां पर एक वुमेन डायरेक्टर होगा ही होगा। नेक्स्ट स्लाइड।
नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. व्हाट इज ए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर? सेक्शन 149(4) बोलता है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, ये बोलता है सारा लिस्टेड पब्लिक कंपनीज में, किसमें? सारा लिस्टेड पब्लिक कंपनी में 1/3 ऑफ द टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर शुड बी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर. समझ में आ रहा है क्या? अगर कंपनी आपका लिस्टेड पब्लिक कंपनी है उसमें 1/3 डायरेक्टर कौन से होंगे? इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होंगे. एंड ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रोटेशनल डायरेक्टर नहीं है, दे विल नॉट रिटायर्ड बाय रोटेशन. ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर क्या है? एक ऐसा डायरेक्टर जिसको कंपनी सिर्फ रेमुनरेशन देगा. किसके लिए रेमुनरेशन देगा? सिटिंग फीस देगा और कुछ नहीं देगा, सिटिंग फी और आने जाने का खर्चा देगा. दे आर इंडिपेंडेंट, दे आर इन नो वे कनेक्टेड टू दी कंपनी. वो कंपनी के साथ उसका लेना देना नहीं है, उनका काम है कंपनी में इंडिपेंडेंटली कंपनी को चलाना. समझ में आ गया? दे आर जनरली प्रोफेशनल डायरेक्टर्स. हमें क्लियर? सो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स क्या होगा? इंडिपेंडेंट डायरेक्टर एक ऐसा डायरेक्टर है जो सिर्फ कंपनी से सिटिंग फी लेता है और रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस लेता है, और ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कंपनी से कोई रेमुनरेशन वगैरह उसके अलावा नहीं लेता है. नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. हाँ, ये बोलता है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हम कंपनी में क्यों अपॉइंट करेंगे? बिकॉज वो एक ओन बायस्ड डिसीजन कंपनी में दे सकता है. उसका जो डिसीजन होगा जनरली ओन बायस्ड होगा, क्योंकि उसको कंपनी के साथ उसका कोई रिलेशन नहीं है. समझ में आ रहा है क्या? सो ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंटमेंट इज कंपल्सरी फॉर द पर्पज ऑफ गुड कॉर्पोरेट गवर्नेंस इन लिस्टेड कंपनी. लिस्टेड कंपनी में अच्छा कॉर्पोरेट गवर्नेंस लाने के लिए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का प्रोविजन आ गया है कंपनी एक्ट 2013. नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट स्लाइड इज शैडो डायरेक्टर. व्हाट इज अ शैडो डायरेक्टर? बेटा शैडो डायरेक्टर क्या है? एक ऐसा डायरेक्टर जिसको शेयर होल्डर्स लोग अपॉइंट नहीं किए हैं, लेकिन वो एक ऐसा आदमी है जिसके कहने पर आपके कंपनी का सारा डायरेक्टर उठते हैं बैठते हैं, मतलब उसके इंस्ट्रक्शन से आपके कंपनी का डायरेक्टर लोग काम करते हैं, उस तरह का डायरेक्टर को बोलते हैं शैडो डायरेक्टर. इसका मतलब शैडो डायरेक्टर बैकग्राउंड में रहकर कंपनी चलाता. बात समझ में आ रहा क्या? वो एक्चुअली डायरेक्टर के पोस्ट पर कुछ अपने लोगों को बैठाता है, शेयर होल्डर लोग उस लोगों को क्या करते हैं, उसके लोगों को इलेक्ट करते हैं, वो डायरेक्टर होते हैं, लेकिन इसके कहने पर कंपनी चलता है. समझ में आ गया? उसको बोलते हैं शैडो डायरेक्टर. दाऊद इब्राहिम बहुत सारा कंपनी बनाकर उसका शैडो डायरेक्टर बनकर बैठा हुआ है. इसका मतलब क्या है? शैडो डायरेक्टर क्या है? दाऊद इब्राहिम के बात पर कंपनी लोग चलते हैं. समझ में आ रहा क्या? लेकिन पेन एंड पेपर में दाऊद का नाम कहीं पर ही नहीं. बात समझ में आ रहा क्या? उस तरह का है केस को बोलते हैं शैडो डायरेक्टर्स. बहुत सारा फर्स्ट कंपनी इंडिया में जब ये हुआ तो पता चला उसका लिंक दाऊद के साथ में, तो शैडो डायरेक्टर. शैडो डायरेक्टर समझ में आ रहा क्या? शैडो डायरेक्टर एक ऐसा आदमी है जो डायरेक्टर नहीं है, लेकिन जिसके कहने पर डायरेक्टर लोग कंपनी को उसी के हिसाब से चलाते हैं, उसको बोलते हैं शैडो डायरेक्टर. जब कॉर्पोरेट भेल उठेगा, लिफ्टिंग द कॉर्पोरेट भेल, हम कंपनी को उठा देंगे, कंपनी के पीछे कौन लोग हैं देखेंगे, तब ये शैडो डायरेक्टर निकलेगा और इसका लाइबिलिटी फिक्स होगा कंपनी एक्ट में. नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे डी फैक्टो डायरेक्टर. बेटा व्हाट इज अ डी फैक्टो डायरेक्टर? डी फैक्टो डायरेक्टर एक ऐसा डायरेक्टर है, इट इज नॉट अपॉइंटेड शैडो डायरेक्टर ओवर, नेक्स्ट इज डी फैक्टो डायरेक्टर, एक ऐसा डायरेक्टर है जो जिसको शेयर होल्डर लोग अपॉइंट नहीं किए हैं, लेकिन उसका डिस्क उसके पास प्रॉपर क्वालिफिकेशन नहीं है टू बी अपॉइंटेड एज ए डायरेक्टर. ही इज डिस्क्वालिफाइड टू बी अपॉइंटेड एज ए डायरेक्टर बट डिस्चार्ज द फंक्शन ऑफ ए डायरेक्टर. इसका मतलब उसके उसका डायरेक्टर वो डायरेक्टर उसको कंपनी का शेयर होल्डर अपॉइंट नहीं किए हैं, वो अपॉइंट हो नहीं सकता है बिकॉज ही हैज सर्टन डिस्क्वालिफिकेशन विथ रिगार्ड्स टू अपॉइंटमेंट ऑफ ए डायरेक्टर, बट स्टिल दैट ही डिस्चार्जेस फंक्शन ऑफ ए डायरेक्टर. उस तरह का डायरेक्टर को हम बोलते हैं डिफैक्टो डायरेक्टर्स. उसको बोलते हैं डिफैक्टो डायरेक्टर्स. नेक्स्ट स्लाइड.
नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसके साथ हम खत्म कर दिए व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ डायरेक्टर्स। नेक्स्ट हम बात करेंगे व्हाट इज द लीगल पोजीशन ऑफ ए डायरेक्टर, डायरेक्टर का पोजीशन कंपनी में क्या है। डायरेक्टर का पोजीशन कंपनी में हम जब डिफाइन करते हैं, हम जनरली ये चार स्टेटमेंट आता है, डायरेक्टर कंपनी का एजेंट है, डायरेक्टर कंपनी का ट्रस्टी है, डायरेक्टर कंपनी का एम्प्लॉई है, डायरेक्टर कंपनी का मैनेजिंग पार्टनर है। ये चारों के एस्पेक्ट के ऊपर हम अभी बात करेंगे। फर्स्ट एस्पेक्ट, डायरेक्टर कंपनी का एजेंट है क्या, देखिए नेक्स्ट स्लाइड। कोई जो एजेंट, जनरली एजेंट क्या है, एजेंट एक ऐसा आदमी है जो अपने प्रिंसिपल के लिए काम करता है। इन लीगल सेंस डायरेक्टर्स आर नॉट द एजेंट्स ऑफ द कंपनी, बट दे एक्ट एज एजेंट ऑफ द कंपनी, दे एक्ट ऑन बिहाफ ऑफ द कंपनी। तो डायरेक्टर कंपनी के लिए जो काम करते हैं उसके लिए डायरेक्टर्स लोग पर्सनली रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे, बिकॉज दे आर द एजेंट्स, दे एक्ट जस्ट लाइक एजेंट्स ऑफ द कंपनी, सो दे आर नॉट पर्सनली लाइबल फॉर द एक्ट्स डन बाय देम फॉर द कंपनी इन ग्रूड सेंस और इन ट्रू सेंस। सो एज ए एजेंट डायरेक्टर्स को ड्यू केयर, ड्यू स्किल, ड्यू डिलीजेंस लगाना चाहिए कंपनी के लिए, कंपनी का एसेट्स का प्रॉपर अकाउंट्स मेंटेन करना चाहिए। एज एन एजेंट्स द डायरेक्टर शुड नॉट मेक एनी सीक्रेट गेन, एनी सीक्रेट प्रॉफिट, कुछ नहीं बना सकते हैं, बिकॉज एजेंट को जो भी प्रॉफिट होता है उसको डिस्क्लोज करना पड़ता है प्रिंसिपल को, प्रिंसिपल को पैसा दे देना पड़ता है। समझ में आ रहा है क्या, प्रिंसिपल उसके बेसिस पर उसको कुछ कमीशन देता है। तो डायरेक्टर्स आर द एजेंट्स ऑफ द कंपनी, हमें क्लियर, नॉट इन लीगल सेंस बट इन ट्रू सेंस। नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड, डायरेक्टर एज ट्रस्टी, ट्रस्टी कौन है, ट्रस्टी एक आदमी जिसके, जैसे मंदिर वगैरह में ट्रस्टी बनते हैं, इसका मतलब क्या है, मंदिर का सारा संपत्ति ट्रस्टी के हाथ में रहता है, ट्रस्टी का वो अपना प्रॉपर्टी नहीं है, लेकिन मंदिर का प्रॉपर्टी ट्रस्टी मैनेज करता है। उसी तरह से डायरेक्टर्स का कंपनी अपना प्रॉपर्टी नहीं है, लेकिन डायरेक्टर्स कंपनी का प्रॉपर्टी को मैनेज करता है। डायरेक्टर और कंपनी के बीच में एक पर्टिकुलर टाइप का रिलेशन है जिसको बोलते हैं लीगल टर्म में फिड्यूशियरी रिलेशन। फिड्यूशियरी मतलब एक ऐसा रिलेशन व्हिच इज बेस्ड अपॉन ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस, म्यूचुअल ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस के हिसाब से। सो लीगल सेंस में डायरेक्टर ट्रस्टी नहीं है, लेकिन ट्रस्टी की तरह काम करते हैं, हमें क्लियर। सो डायरेक्टर को क्या करना चाहिए, आज ये ट्रस्टी कंपनी का सारा पैसे का हिसाब रखना चाहिए, आज ये ट्रस्टी वो अपना पावर को ऑनेस्टली बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी में लगाना चाहिए। जो डिसीजन लेंगे पर्सनल इंटरेस्ट को छोड़कर कंपनी को इंटरेस्ट को फर्स्ट प्रायोरिटी देना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड, डायरेक्टर एज एन एम्प्लॉय, हमने बताया था क्या डायरेक्टर कंपनी का एम्प्लॉय है क्या, नहीं, सारा डायरेक्टर कंपनी का एम्प्लॉय नहीं है। जो डायरेक्टर सूट बूट पहनकर 10 बजे आते हैं 5 बजे जाते हैं, मैं बताया था उस डायरेक्टर का नाम क्या है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, या उनको बोलते हैं मैंने होल टाइम डायरेक्टर्स। होल टाइम डायरेक्टर्स या मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो कंपनी का फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट में रहते हैं, सो दे कैन बी कॉल्ड एज एन एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी। All other directors are not the employee. Only executive directors are the employees of the company. Or whole-time directors are the employees of the company. Next slide. Directors are the managing partner. Yes, directors are the managing partners. Company दो party के partnership में चलता है। पहला party है shareholders और एक party है managers और directors. Shareholders और director के बीच में manage एक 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 मतलब partnership जैसा चलता है। समझ में आ गया? Shareholder का पैसा है, they are the legal owners of the company, but directors manage the company. Am I clear? So we can call directors as paid managers of the company. Am I clear? So directors are the active partners of a company, whereas shareholders are the sleeping partners of the company. Active partners, sleeping partners, आप partnership में पढ़े होंगे. Directors play an active role in management of the company, but shareholders plays passive role in management of the company. But in true sense, we can, in a legal sense, we cannot tell directors are the partners of the company. So iska matlab directors
कंपनी का एजेंट लीगल टर्म में नहीं है लेकिन एजेंट की तरह काम करते हैं, डायरेक्टर्स पार्टनर्स नहीं है पार्टनर की तरह काम करते हैं, डायरेक्टर्स ट्रस्टी नहीं है ट्रस्टी की तरह काम करते हैं, समझ में आ गया। सो नेक्स्ट स्लाइड में हम बताएंगे व्हाट इज द ट्रू रोल ऑफ ए डायरेक्टर, नेक्स्ट स्लाइड। सो इसी में नहीं, व्हाट इज द पोजिशन ऑफ ए डायरेक्टर, ठीक। तो इन रियल सेंस द डायरेक्टर्स आर नाइदर द एजेंट्स नॉर कंप्लीटली ट्रस्टी नॉर एम्प्लॉय नॉर मैनेजिंग पार्टनर्स, बट देयर पोजिशन ऑफ डायरेक्टर्स कॉम्बाइंस ऑल दी फोर, इसका मतलब वो चारों हैं चारों नहीं भी है। डायरेक्टर्स आर पेड एजेंट्स और ऑफिसर्स ऑफ द कंपनी, वी हैव डिस्कस्ड, एंड डायरेक्टर कंडक्ट बिजनेस फॉर द कंपनी विदाउट बीइंग लीगल ओनर्स। लीगल ओनर कंपनी का होते हैं कौन, दी शेयर होल्डर्स, लेकिन डायरेक्टर्स पार्टनर्स की तरह उनको चलाने में हेल्प करते हैं। हमें क्लियर, नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड। अभी हम बात करेंगे एक इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो जनरली एग्जाम में आता है, व्हाट आर द डिसक्वालिफिकेशन ऑफ डायरेक्टर। कंपनीज एक्ट में डायरेक्टर का क्वालिफिकेशन कहीं पर नहीं लिखा गया है, इसका मतलब कोई भी आदमी डायरेक्टर बन सकता है अगर उसके पास ये सब डिसक्वालिफिकेशन नहीं है। अगर इसमें से कोई भी एक डिसक्वालिफिकेशन है वो आदमी कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकता, समझ में आ गया। सो दीज आर डिसक्वालिफिकेशन ऑफ द डायरेक्टर्स एंड दिस डिसक्वालिफिकेशन आर मेंशनड इन सेक्शन 164 ऑफ द कंपनी एक्ट। क्या क्या डिसक्वालिफिकेशन है, पहला उसका ओन साउंड माइंड नहीं होना चाहिए, पागल नहीं होना चाहिए, ओन डिस्चार्ज्ड इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, वो इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, नेक्स्ट, या नहीं तो वो इंसॉल्वेंसी के लिए अप्लाई किया है नहीं किया होगा, अगर अप्लाई किया है उसका एप्लीकेशन पेंडिंग है वो डायरेक्टर नहीं बन सकता है। तीन चीज हम बताए, ऑन साउंड माइंड नहीं होना चाहिए, इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, नहीं तो इंसॉल्वेंट के लिए अप्लाई नहीं किया करना चाहिए और उसका एप्लीकेशन पेंडिंग नहीं होना चाहिए, या नहीं तो अगर डायरेक्टर, अगर कोई आदमी डायरेक्टर बनना चाहता है और वो किसी को मानसिक जातना दिया, मानसिक जातना समझ में गया, मोरल टॉर्पिच्यूड, किसी को मानसिक जातना दिया और वो जातना को केस बना और केस में कोर्ट उसको कन्विक्ट किया, हाँ तुम किसी को मानसिक जातना दिए हो और उसको क्या किया है, जे सेंटेंस किया होगा या जेल हुआ होगा, कितने का सेंटेंस हुआ होगा, 6 मंथ और मोर, मतलब अगर ऐसा काम हुआ है, एक आदमी है वो आदमी किसी को मानसिक जतना दिया है, मोरल टॉर्पिच्यूड दिया है और उस कन्विक्ट हुआ है और उसको जेल हुआ है, जेल कितना महीने का हुआ है, मिनिमम 6 मंथ और मोर का हुआ है, समझ में आ रहा है क्या। तो इसका मतलब वो जेल में 6 महीना रहा है, तो 6 महीने के बाद आएगा बोलता है अभी मैं डायरेक्टर बनना चाहता हूं, कंपनी एक्ट बोलता है तू अभी डायरेक्टर बन नहीं सकता है, कितने साल तक, 5 साल तक डायरेक्टर नहीं बन सकता है, मतलब जेल के आने के बाद 5 साल तक वो किसी भी कंपनी में डायरेक्टर नहीं बन सकता है, एक बार 5 साल खत्म हो गया फिर वो जाकर डायरेक्टर बनेगा, बात समझ में आ रहा है क्या। तो चार कंडीशन से क्या क्या, मोरल टॉर्पिट्यूट दिया होगा, केस होगा मोरल टॉर्पिट्यूट का, कन्विक्ट हुआ होगा, जेल हुआ होगा 6 महीने का, और 6 महीने का जेल कवर करके आने के बाद कितने साल तक वो डायरेक्टर नहीं बन सकता है, 5 साल तक वो डायरेक्टर नहीं बन सकता है। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है, नेक्स्ट पॉइंट, प्रीवियस स्लाइड प्लीज, हाँ, नेक्स्ट पॉइंट बोलता है आपको कोई भी केस में अगर जेल हुआ है, कितने महीने का, कितने साल का जेल, 7 साल का जेल हुआ है, समझ में आ रहा है। तुम अगर पढ़ोगे 7 साल से ज्यादा जेल जनरली क्रिमिनल एक्टिविटीज में होता है, आपको किसी भी जगह पर किसी भी केस आपके अगेंस्ट में हुआ है, आप कॉन्विक्ट हुए हो और कॉन्विक्ट होकर आपको सेंटेंस हुआ है, जेल हुआ है, कितने का, 7 साल या उसके ज्यादा, तो आप किसी भी कंपनी का क्या नहीं बन सकते हैं, डायरेक्टर कभी भी नहीं बन सकते। तो आप अगर कहीं पर क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, 7 साल से ज्यादा का सजा हुआ है, आप कभी भी कोई भी कंपनी में डायरेक्टर नहीं बन सकते, सीधा एक्ट बोलता है। नेक्स्ट नेक्स्ट बोलता है उसी में, नेक्स्ट पॉइंट, प्रीवियस स्लाइड, और एक स्लाइड है, प्रीवियस स्लाइड, हाँ, अगर आपको कोई कोर्ट या ट्रिब्यूनल
जैसे एनसीएलटी आपको बोलेगा कोई केस में आप किसी भी कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकते हैं, अगर इफ एनसीएलटी गिव डिसक्वालिफिकेशन फॉर यू इन एनी केस टू बी द डायरेक्टर ऑफ एनी कंपनी इन इंडिया, यू कैन नॉट बी द डायरेक्टर। बात समझ में आ रहा है क्या? तो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट वन इज, आप एक कंपनी का शेयर होल्डर है, समझ में आ गया? तो शेयर होल्डर का पैसा, शेयर होल्डर जो पैसा देता है इंस्टॉलमेंट में देता है, उसको बोलते हैं कॉल मनी। तो आप एक कंपनी का शेयर होल्डर है और कॉल मनी कंपनी मांगा है और आप कॉल मनी नहीं दिए, आप डिफॉल्ट हुए हैं कॉल मनी देने में। अच्छा, कितने महीने का डिफॉल्ट हुए हैं? आपका डिफॉल्ट होते होते 6 महीना गुजर गया है, तो आप उस कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकते। तो क्या है, आप एक कंपनी का शेयर होल्डर है और कॉल मनी डिफॉल्ट हुआ है और कॉल मनी डिफॉल्ट होने का लास्ट डेट का 6 महीना गुजर गया है, मतलब आप डिफॉल्ट होकर 6 महीने तक डिफॉल्ट है, अभी तक पैसा नहीं दिए, तो आप उस कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकते हैं। नेक्स्ट, उसी में नेक्स्ट पॉइंट इज, अगर आप कोई रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस में आपको जेल हुआ, आपको कन्विक्ट हुए हैं, तो जाकर आप किसी कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकते। नेक्स्ट, आपको पता है जैसे इनकम टैक्स देने के लिए एक नंबर होता है, उसको बोलते हैं पैन नंबर। आपके पास पैन होगा तो आप क्या कर सकते हैं, इनकम टैक्स पेमेंट कर सकते हैं। उसी तरह से एक नया कॉन्सेप्ट 2013 में आया, किसी भी कंपनी का डायरेक्टर बनने के लिए आपके पास एक नंबर होना चाहिए, आपके पास एक कार्ड आएगा, उसका नाम है डीन, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर। समझ में आ रहा क्या? तो डीन आपके पास अगर नहीं है तो आप किसी कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकते। तो डायरेक्टर बनने के लिए हर डायरेक्टर के पास क्या होना चाहिए, डीन होना चाहिए, DIN, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये बोलता है सेक्शन 152(3). या नहीं तो आप पास्ट में किसी एक कंपनी में क्या बने थे, डायरेक्टर बने थे, और वो कंपनी क्या नहीं किया था, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, एनुअल रिपोर्ट, ये सब आरओसी के पास डिपॉजिट नहीं किया था, या नहीं तो आप उस जो पहले कंपनी में डायरेक्टर थे वो कंपनी डिपॉजिटर से पैसा लेकर पब्लिक डिपॉजिट नहीं दे पाया था, या पैसा लेकर उसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं दे पा रहा था, डिबेंचर को ठीक टाइम पर रिड्यूस नहीं कर पा रहा था, या डिबेंचर का रीपेमेंट ठीक टाइम पर नहीं कर पा रहा था पिछले वाला कंपनी में, या पिछले वाला कंपनी में डिविडेंट डिक्लेयर करके डिविडेंट नहीं दिया था, इस तरह का काम पिछले वाला कंपनी में आप जब डायरेक्टर बने थे वो कंपनी में आप ये सब काम आपका कंपनी किया था। तो अभी जब नया कंपनी और कोई होगा, उस कोई भी नया कंपनी में आप डायरेक्टर नहीं बन सकते। बात समझ में आ रहा है क्या? तो आपका पिछला पाप अभी तक आपका कंटिन्यू करेगा। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड। ओके, सो वी हैव डिस्कस्ड रिगार्डिंग डिफरेंट डिसक्वालिफिकेशन ऑफ डायरेक्टर्स। अगर आपके पास ये डिसक्वालिफिकेशन है, आप कंपनी का क्या नहीं बन सकते हैं, डायरेक्टर नहीं बन सकते। अभी हम पढ़ेंगे अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स। जनरली डायरेक्टर्स को कौन अपॉइंट करता है, समझ में आ रहा है क्या? सो कंपनी का डायरेक्टर को 4 पार्टी अपॉइंट करते हैं, अपॉइंटमेंट बाई प्रमोटर्स, अपॉइंटमेंट बाय ऑफ डायरेक्टर्स बाय मेंबर्स, अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स रिटायरिंग बाय रोटेशन, नेक्स्ट अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स बाय बोर्ड। तो हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। फर्स्ट पॉइंट, अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स बाय प्रमोटर। नेक्स्ट लाइन, हाँ, तो प्रमोटर कौन से डायरेक्टर को अपॉइंट करता है, मैं पहले बता दिया हूं, प्रमोटर सिर्फ एक ही डायरेक्टर को अपॉइंट करता है जिसका नाम है फर्स्ट डायरेक्टर। कंपनी का फर्स्ट डायरेक्टर इज जनरली अपॉइंटेड बाय द प्रमोटर। लेकिन वो कैसे अपॉइंटमेंट होगा, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन जिस तरह से बोलता है उसी तरह से अपॉइंटमेंट होगा। उसका नाम कहां पर लिखा होगा, फर्स्ट डायरेक्टर का नाम लिखा जाएगा आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा जाएगा। अगर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में फर्स्ट डायरेक्टर का नाम लिखा नहीं गया है, कौन फर्स्ट डायरेक्टर होगा, मैं बताया था अगर आर्टिकल में नहीं लिखा गया है तो सब्सक्राइबर टू द मेमो, मेमो को जो सब्सक्राइब किए हैं और जो इंडिविजुअल्स हैं वो लोग फर्स्ट डायरेक्टर बनेंगे कंपनी का। ओके, तो ये फर्स्ट डायरेक्टर कब तक अपना ऑफिस रखता है, टर्म ऑफ ऑफिस उसका क्या होता है, उसका टर्म ऑफ ऑफिस होगा फर्स्ट AGM होने तक। बात समझ में आ रहा है क्या? तो नेक्स्ट स्लाइड,
नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड इज अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स बाय मेंबर। मैं बताया था फर्स्ट डायरेक्टर के बाद जितने भी डायरेक्टर्स होंगे ऑल सब्सिक्वेंट डायरेक्टर्स विल बी अपॉइंटेड बाय मेंबर्स ऑफ द कंपनी इन द जनरल मीटिंग। किसको अपॉइंट किया जा सकता है, जिसको अपॉइंट करने किया जाएगा वो आदमी के पास डीन होना चाहिए। डीन में बताया था डायरेक्टर्स आइडेंटिफिकेशन नंबर होना चाहिए और वो आदमी एक डिक्लेरेशन देगा। क्या डिक्लेरेशन देगा? He is not disqualified to be a director. क्या क्या डिस्क्वालिफिकेशन अभी हम बात किए थे। तो डायरेक्टर अपॉइंट किया जाने के लिए कोई भी आदमी के पास डीन होना चाहिए और वो आदमी क्या करेगा, एक डिक्लेरेशन देगा ही इज नॉट डिस्क्वालिफाइड टू बी अपॉइंटेड एज ए डायरेक्टर। तीसरा चीज क्या है, तीसरा चीज वो आदमी को एक कंसेंट लेटर देना पड़ेगा। कंसेंट में क्या लिखना पड़ेगा, हाँ मैं इस कंपनी में डायरेक्टर बनने के लिए तैयार हूं। समझ में आ गया? तो सब्सिक्वेंट डायरेक्टर्स को शेयर होल्डर्स लोग अपॉइंट करते हैं, जनरल मीटिंग में अपॉइंट करते हैं। और अपॉइंट किस आदमी को कर सकते हैं, तीन कंडीशन होना चाहिए। पहला उस आदमी के पास डीन होना चाहिए, दूसरा वो आदमी लिख कर देगा एक डिक्लेरेशन देगा मैं डिसक्वालिफाइड नहीं हूं डायरेक्टर के लिए, तीसरा क्या है वो एक कंसेंट देगा हाँ मैं इस कंपनी में डायरेक्टर बनने के लिए तैयार। समझ में आ गया? तो ये तीन होगा तो जाकर सब्सिक्वेंट डायरेक्टर्स को कंपनी का शेयर होल्डर्स लोग जनरल मीटिंग में अपॉइंट कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड, अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स रिटायरिंग बाय रोटेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बताया था कंपनी का मिनिमम कितना डायरेक्टर्स, 2/3 ऑफ द डायरेक्टर्स आर रोटेशनल डायरेक्टर्स। हमें क्लियर? मैं बताया था अगर कंपनी में 18 आदमी है तो 18 आदमी से रोटेशनल मिनिमम कितना रोटेशनल डायरेक्टर रखेंगे, 18 × 2/3, 18 × 2/3 हो गया 12। तो 18 अगर आपका डायरेक्टर्स हैं तो 12 रोटेशनल डायरेक्टर्स मिनिमम होंगे। हमें क्लियर? लेकिन ये बोलता है रोटेशनल डायरेक्टर्स जितने हैं, कितने रोटेशनल डायरेक्टर है, 12 ही, उसका 1/3, उसका 1/3 मतलब 12 का 1/3 हो गया 4, तो 4 डायरेक्टर हर एजीएम में क्या होंगे, रिटायर हो जाएगा। हमें क्लियर? सो अगर रिटायर हो जाएंगे तो ये 4 को रीअपॉइंट किया जाएगा, फिर नेक्स्ट एजीएम में 4 रिटायर होंगे, फिर 4 रीअपॉइंट होंगे, नेक्स्ट एजीएम में 4 रिटायर होंगे, 4 रीअपॉइंट हो सकते हैं। बात समझ में आ रहा है क्या? इस तरह से रोटेशन होता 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 चलेगा, इसको बोलते हैं रोटेशनल डायरेक्टर। सो मैं बताया था हर एजीएम में 1/3 ऑफ द रोटेशनल डायरेक्टर विल कंपल्सरीली रिटायर बाय रोटेशन। हमें क्लियर? तो कौन पहले रोटेशन होगा, जो डायरेक्टर पहले अपॉइंट हुआ है वो पहले रोटेशन होगा। तो डेट वाइज रोटेशनल चलेगा, पहला कौन जाएगा, पहला जो पहले आया है वो पहले जाएगा। अच्छा एक दिन में अगर 2 डायरेक्टर आ गए तो कौन जाएंगे रोटेशनल डायरेक्टर में, रिटायर होंगे, तो लॉटरी बन जाएगा, लॉटरी में जो उसका नाम आएगा वो रोटेशन हो जाएगा। अच्छा ये सब होगा रोटेशनल डायरेक्टर्स। हमें क्लियर? तो रोटेशनल डायरेक्टर्स क्या होता है, एक बार 4 आदमी रोटेशन हो गए उनको रीअपॉइंट करने का काम उसी मीटिंग में हो सकता है, उसी जनरल मीटिंग में जहां पर ये लोग जिस एजीएम में जहां पर ये रोटेशनल डायरेक्टर रोटेशन होगा वहां पर ये लोग क्या हो सकते हैं, रोटेशनल या रोटेशन हो सकते हैं। समझ में आ रहा है? उनका रीअपॉइंटमेंट और री इलेक्शन हो सकता है। नेक्स्ट, कौन री इलेक्शन करेगा, शेयर होल्डर्स। नेक्स्ट, अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स बाय बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। कुछ डायरेक्टर ऐसे होते हैं, मैं बताया था कंपनी का डायरेक्टर जनरली शेयर होल्डर अपॉइंट करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे डायरेक्टर्स हैं जिनको टेम्पोररी पर्पज के लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपॉइंट किए हैं। वो 3 डायरेक्टर है, मैं उनके बारे में पहले बता दिया हूँ, कौन सा, एडिशनल डायरेक्टर, कैजुअल डायरेक्टर या एडहॉक डायरेक्टर या ऑल्टरनेट डायरेक्टर। ये 3 डायरेक्टर्स को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपॉइंट करता है फॉर ए टेम्पोररी पीरियड। कौन सा पीरियड, हम लोग पहले बात कर चुके हैं। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट हम बात करेंगे रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स। तो अभी तक हम पढ़ चुके हैं डायरेक्टर कौन है, फिर हम पढ़ चुके हैं डायरेक्टर्स को कितने तरह का डायरेक्टर्स हैं, और फिर हम पढ़ चुके हैं डायरेक्टर्स का क्या क्या क्वालिफिकेशन है, फिर हम पढ़ चुके हैं डायरेक्टर्स को कौन अपॉइंट किया है। अभी हम पढ़ेंगे डायरेक्टर्स को कौन रिमूव कर सकता है। रिमूव मतलब उनको उनका टर्म पूरा होने से पहले निकाल बाहर फेंकना, इसको बोलते हैं कौन, रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स। बेटा किसी को कौन रिमूव कर सकता है, जो अपॉइंट किया है वो तो रिमूव करेगा ना। समझ में आ रहा है क्या? तो डायरेक्टर्स कैन बी रिमूव्ड बाय 2 पर्सन्स। फर्स्ट वन इज शेयर होल्डर्स,
जनरली डायरेक्टर्स को अपॉइंट करते हैं, तो वो दे कैन रिमूव द डायरेक्टर्स या नहीं तो कोर्ट, कोर्ट मतलब हमारे यहाँ पर कोर्ट कौन है, एनसीएलटी, समझ में आ गया, या ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल में रिमूव द डायरेक्टर्स। सो शेयर होल्डर्स का रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स इज इन सेक्शन 169 एंड ट्रिब्यूनल्स एनसीएलटी रिमूवल ऑफ द डायरेक्टर इज इन 242। तो अभी हम एक एक करके पढ़ेंगे। फर्स्ट हम बात करेंगे रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स बाय शेयर होल्डर्स। सेक्शन 169 बोलता है एक ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन पास करके हम किसी भी डायरेक्टर को उससे उसका टेन्योर से पहले शेयर होल्डर चाहे तो रिमूव कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो शेयर होल्डर अपना एक मीटिंग में ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन पास करके किसी भी डायरेक्टर्स को क्या कर सकते हैं, उसके ऑफिस टेन्योर से पहले रिमूव कर सकते हैं। लेकिन वो जो मीटिंग में रिमूव करेंगे, वो मीटिंग का जब नोटिस दिया जाएगा, एक स्पेशल नोटिस उसमें लगेगा, हम इस मीटिंग में डिसाइड करेंगे ये डायरेक्टर को हम रिमूव करना चाहते हैं, और ये जो नोटिस का एक कॉपी उसी डायरेक्टर जिसको हम रिमूव करना चाहते हैं उसको भी ये नोटिस का एक कॉपी दिया जाएगा, और वो जिस डायरेक्टर को हम रिमूव करेंगे उसको हम अपॉर्चुनिटी देंगे टू बी हार्ड। हम उसको रिमूव करेंगे तो बोलेंगे तुम ये गलत काम किए हो, वो डिफेंड में कुछ बोलेगा, नहीं मैं नहीं ये गलत काम नहीं किया हूं, इसीलिए उसको एक अपॉर्चुनिटी टू बी हार्ड दिया जाएगा, उसको सुनने का मौका दिया जाएगा उस मीटिंग में। पहले उसको सुनेंगे, फिर उसके ऊपर वोटिंग होगा, फिर ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करके हम क्या कर सकते हैं, उसको निकाल सकते हैं। समझ में आया? नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा, अगर उसको अच्छा नहीं लगा उस मीटिंग में आने के लिए तो वो क्या कर सकता है, अपना रिटेन रिप्रेजेंटेशन दे सकता है। वो बोल सकता है मेरे को तुम हटाने का ये नोटिस दे रहे हो, मेरा ये चीज कहना है। समझ में आ गया? ये रिटेन रिप्रेजेंटेशन को तुम ये सारे मेंबर्स में सर्कुलेट कराओ। समझ में आ गया? अगर टाइम नहीं होगा वो रिटेन रिप्रेजेंटेशन को सर्कुलेट करने का, कंपनी लॉ बोलता है वो जो मीटिंग है पहले उस मीटिंग में वो रिटेन रिप्रेजेंटेशन पढ़ा जाएगा। हाँ, ये डायरेक्टर ये बोलना चाहता है, इसको हम रिमूव करना चाहते हैं, आप लोग राजी हैं क्या इसको रिमूव करने के लिए, फिर ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन आएगा, फिर जाकर उस डायरेक्टर को हम रिमूव कर सकते हैं। बात समझ में आ रहा है क्या? सेक्शन 169 का दीज आर द प्रोविजंस। नेक्स्ट, नेक्स्ट लाइन। अच्छा, एक बार डायरेक्टर को रिमूव कर दिया, उसका जो वैकेंसी क्रिएट होगा वो वैकेंसी को हम क्या कर सकते हैं, उसी मीटिंग में शेयर होल्डर चाहे तो किसी दूसरा आदमी को डायरेक्टर बना सकते हैं, लेकिन ये बनाने का, नया डायरेक्टर बनाने का स्पेशल नोटिस भी उसी ओरिजिनल नोटिस के साथ में दिया जाना चाहिए। अगर ये लोग इसको क्या नहीं करेंगे, डायरेक्टर को निकाल दिया, कोई नया डायरेक्टर को उस मीटिंग में वो लोग रीअपॉइंट नहीं किए या अपॉइंट नहीं किए, तो देयर विल बी कैजुअल वैकेंसी। अगर वो कैजुअल वैकेंसी हुआ, हमको पता है कैजुअल वैकेंसी ऑफ द डायरेक्टर्स कैन बी फिल्ड बाय द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। सो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कैजुअल वैकेंसी डायरेक्टर सोचकर इसको फिल अप कर सकता है, अगर शेयर होल्डर उस मीटिंग में नया डायरेक्टर को अपॉइंटमेंट नहीं करते। बात समझ में आ रहा है? नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड। हाँ, नेक्स्ट स्लाइड इज रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स बाय, हाँ, ये जो शेयर होल्डर्स डायरेक्टर्स को रिमूव करेंगे, सारा डायरेक्टर्स को रिमूव नहीं कर सकते। कुछ ऐसे डायरेक्टर्स हैं जिसको शेयर होल्डर्स लोग रिमूव नहीं कर सकते हैं उनका टर्म से पहले। वो कौन सा डायरेक्टर है? जो डायरेक्टर को एनसीएलटी अपॉइंट किया है, जो डायरेक्टर को सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट किया है, जो डायरेक्टर्स को किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपके कंपनी में अपॉइंट किया है, इस तरह का डायरेक्टर्स को बोलते हैं नॉमिनी डायरेक्टर्स। ये जो नॉमिनी डायरेक्टर्स होते हैं इनको शेयर होल्डर्स लोग अपना टर्म से पहले रिमूव नहीं कर सकते, क्योंकि नॉमिनी डायरेक्टर्स का अपॉइंटमेंट शेयर होल्डर नहीं किए, उनका अपॉइंटमेंट कोई और किया है, ट्रिब्यूनल किया है, एनसीएलटी किया है, नहीं तो सेंट्रल गवर्नमेंट किया है, नहीं तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन किया है, वो लोग चाहे तो नॉमिनी डायरेक्टर्स को रिमूव कर सकते हैं। आप चाहे तो शेयर होल्डर्स लोग नॉमिनी डायरेक्टर्स को छोड़कर बाकी जितने डायरेक्टर्स हैं उनको आप टर्म से पहले रिमूव कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड।
मैं बताया था रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स कैन बी बाय टू वेज, फर्स्ट बाय शेयर होल्डर्स, सेकेंड बाय एनसीएलटी। तो एनसीएलटी कब एक कंपनी का डायरेक्टर्स को रिमूव करेगा? एनसीएलटी तब एक कंपनी का डायरेक्टर को रिमूव करेगा जब उसके पास एक कंप्लेन आएगा, किसमें एप्लीकेशन आएगा सेक्शन 241 के चलते। ये जो कंपनी है इस कंपनी में ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट ऑफ द कंपनीज अफेयर्स, वर्ड क्या है ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट, कंपनी एक्ट में लिखा हुआ है व्हाट इज ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट। अगर कंपनी में मिसमैनेजमेंट चल रहा है, ऑपरेशन चल रहा है, तो उस केस में क्या हो सकता है, एनसीएलटी उसका इंक्वायरी करेगा। अगर वो सही पाया गया यस देयर इज ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट इन द कंपनी, देन एनसीएलटी विल गिव एन ऑर्डर टू रिमूव द डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनी। हमें क्लियर? सो दिस इज रिमूवल ऑफ डायरेक्टर्स बाय एनसीएलटी और ट्रिब्यूनल। नेक्स्ट, so with this we have completed regarding directors, directors appointment, then we have discussed removal of directors, then we have discussed type of directors, all these things we have discussed. So next we will discuss regarding directors power, directors responsibility. Previous slide. Yes. Director's power and responsibility. So हम लोग बात कर रहे थे director's powers and responsibility. Generally, director का जो power और responsibility है वो लिखा गया है section 179, section 180 and section 181. सेक्शन 179 में दो तरह का पावर्स है, एक है स्टैट्यूटरी पावर्स, एक है अदर पावर्स। सिमिलरली सेक्शन 181 और 181 दो है, 180 में 181 में पावर्स है। तो पावर्स के लिए तीन सेक्शन है 79, 80, 81। 79 में दो है, एक है स्टैट्यूटरी पावर, एक है अदर पावर्स। 80 सबसेक्शन 1 है और एक है 81। ये चारों सेक्शन में क्या क्या पावर दिया गया है वो सब डायरेक्टर्स पावर में हम डिस्कस करेंगे। एक बार पावर हो गया फिर हम डिस्कस करेंगे व्हाट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज ऑफ ए डायरेक्टर। सो फर्स्ट शुरू करेंगे पावर ऑफ ए डायरेक्टर अंडर सेक्शन 179(3). 179(3) में डायरेक्टर को जो पावर दिया गया है वो सब पावर्स को बोलते हैं स्टैट्यूटरी पावर्स। These are known as statutory powers. ये सब पावर shareholder board of directors एक resolution meeting में board meeting में pass करके ये सब काम कर सकते हैं। पहला काम क्या है? Directors can make call on shares. Share के ऊपर जो पैसा बाकी है उसको मांग सकते हैं। Next second काम कर सकते हैं buyback of shares. Buyback मतलब company अपना share को खुद खरीद लेगा, उसको बोलते हैं buyback of shares. Next कंपनी कैन इश्यू, डायरेक्टर्स कैन इश्यू सिक्योरिटीज डिबेंचर्स आउटसाइड इंडिया। कंपनी डायरेक्टर्स कैन बोरो मनी, पैसा उधार ला सकते हैं। इन्वेस्ट फंड ऑफ द कंपनी, कंपनी का पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड, क्या क्या और पावर है स्टैट्यूटरी पावर्स? नेक्स्ट इन्वेस्ट फंड ऑफ द कंपनी, नेक्स्ट वन इज they can grant loans, okay? They can grant loans or give guarantee of the company. Loan दे सकते हैं या नहीं तो guarantee दे सकते हैं। Next they can approve financial statements of the company. Company का financial statements को वो क्या कर सकते हैं? Approve कर सकते हैं। Next they can diversify the business of the company. Diversify the business of the company मतलब अपना business को वो लोग diversify कर सकते हैं, किसी और जगह पर invest कर सकते हैं। They can approve amalgamation, merger, reconstruction of the company. Amalgamation, merger, reconstruction को approve कर सकते हैं। Next, they can take over the company or acquire controlling stake of another company. कोई company को ले सकते हैं, खरीद सकते हैं, उसका controlling stake खरीद सकते हैं। Next एनी अदर मैटर्स प्रेस्क्राइब, कोई और मैटर अगर प्रेस्क्राइब है वो लोग वो काम को भी कर सकते हैं।
तो हम लोग बात कर रहे थे किसके बारे में, हम लोग बात करते हैं डिफरेंट स्टैट पावर्स ऑफ द कंपनी, स्टैट्यूटरी पावर्स व्हिच इज मेंशनड इन सेक्शन 179(3), दीज आर नोन एज स्टैट्यूटरी पावर्स। नेक्स्ट नेक्स्ट देयर आर सर्टेन ऑडिबल नाइन ना। हेलो हेलो खिरोद, यस सर प्लीज नॉट ऑडिबल सर, बोधे लॉक आउट ही जाइछन। अच्छा अच्छा ओके ओके सर, से लेफ्ट ही जाइछनती। इन द मीन टाइम वी कैन डिस्कस टू थिंग्स, दैट इज few learners have certain confusions regarding salary of the directors, how they earn money. Full-time directors, they get their salary, but that is called fees, not salary. Again, another question was that when the case is running against a particular director, whether he will be disqualified. No. So long as the case is running, he is not disqualified unless and until he is convicted by court. There are two things. Alternate director, should anybody who has remained absent out of the country. Sir has told you, giving an example only. Suppose it is in India, one director has gone abroad and it is expected that he will not return to India within 3 months, that means he will stay outside India over 3 months, then an alternate director is appointed in his place. These are the three small things I wanted to highlight. Let us wait for the resource person. And in the meanwhile, if you have got any questions to ask, you can write in the chat box or you can unmute your mic and ask also. You have the freedom to do that. Yes, the directors have to report. Board is the supreme authority. Director has to report to the board. Okay. Board is the combination of directors. Board has its own power. Board is a body. Okay. All the directors are working under that body and it is headed by one chairman or CMD. Directors have to report to him. Is there any guidelines for payment? Yes, guidelines are very much there. What is the quantum of fees to be paid to the directors? Okay, it is clearly spelled out, and the maximum is probably the old act, I know, it should not exceed 2% of the net profit. That is the maximum quantum of money that can be paid as fees, but I need to clarify it from Dr. Mishra also. There is a limit fixed. You cannot pay any amount you like. Kirat, can you telephonically request him that, sir, you have, by mistake, probably he has left the meeting. He can rejoin. Well, there is a difference between a director and a chairman, because
we have to keep one man at the helms of the affair in generally your public sector undertaking. The chairman is appointed by government because government is the majority shareholders of public sector undertaking. Okay. But in other companies, the senior most person or senior most director may be made the chairman, or any professional can also be made the chairman because they're whole timers. They work full time and they get fees for that. First of all, you have to understand what is MOA. MOA is the interface between the company and the public in general. Okay. As Sir has rightly told, MOA is the MOA and Articles of Association, the parents of the company, father and mother. Okay. MOA, modification of MOA, if it is required, can be done only in the general body meeting. It has to be passed in the general body, as I know. But that can be amended. There is no problem in amending MOA. You have to inform the company law board or ROC. There is a notice period also, and it has to be passed in the general body. Did you talk to him? Yes, sir. Sir, he is joining now. Oh. Okay. Thank you, learners, for your patience and discipline also. No, chairman is not the owner of the company. Sir, we have already discussed that in the first class. Actual owners of the company are shareholders. Okay, chairman cannot be the owner. The owner is, because it is a common stock, you know, all these shareholders are owners of the company. Even if you buy more than 50% of the share, you are also an owner. These shares, 49% shares, others are having 49% of the shares, total, all are owners. The person who is having 90% of the total holding is also an owner. The person who is having 1% is also an owner. And the person is having a single share of 100 rupees is also an owner. Till he comes, we can discuss another important thing. Sir may cover it in the due course. That you have been told that directors, sir has already come. Let him continue. Welcome back, sir. Please continue, sir. Sir, apnakar mic ta mute. रही अनम्यूट करंतु सर हाँ
हाँ अनम्यूट सर करिए। सर ओके सर पीपीटी ओके करने है सर। तो हम थोड़ा मेरा पीपीटी ले आइए। कहाँ थे हम बात कर रहे थे? तो हम लोग बात कर रहे थे डायरेक्टर्स के बारे में, फिर हम बात कर रहे थे डायरेक्टर्स का पावर्स के बारे में। पावर्स में बताया था डायरेक्टर्स का पावर चार सेक्शंस में था। वो सर चार सेक्शंस के बारे में बोल रहे थे। फर्स्ट हम बात कर रहे थे स्टैट्यूटरी पावर्स, नेक्स्ट हम बात कर रहे थे अदर पावर्स। सो व्हाट आर द अदर पावर्स ऑफ द डायरेक्टर अंडर सेक्शन 179(3)? फर्स्ट पावर इज 179(3) में अदर पावर्स है। फर्स्ट हम डायरेक्टर्स का अदर पावर्स के बारे में 79(3) में डायरेक्टर्स की जो अदर पावर्स है, फर्स्ट ये डायरेक्टर हैज अ पावर टू मेक पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशंस। डायरेक्टर्स कैन मेक पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशंस विद द हेल्प ऑफ ए रिजोल्यूशन पास्ड इन द बोर्ड मीटिंग। पॉलिटिकल पार्टीज को कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। डायरेक्टर हैज अ पावर टू अपॉइंट और रिमूव के एम पी। व्हाट इज के एम पी? के एम पी का मतलब क्या है? की मैनेजरियल पर्सनल। की मैनेजरियल कंपनी का सीईओ हो सकता है, सीएफओ हो सकता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, चीफ फाइनेंस ऑफिसर, चीफ मैनेजिंग ऑफिसर्स, इस तरह का ऑफिसर्स को डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। सिमिलरली डायरेक्टर्स कैन अपॉइंट और रिमूव वन लेवल बिलो की मैनेजरियल पर्सनल। केएमपी का नीचे का एक लेवल, जैसे हो सकता है मैनेजर फाइनेंस, जैसे हो सकता है डिप्टी मैनेजर, मैनेजर्स फाइनेंस मैनेजर मार्केटिंग, जस्ट वन लेवल बिलो के एम पी डायरेक्टर्स हैज ए राइट टू अपॉइंट दिस टाइप ऑफ पर्सन। डायरेक्टर्स हैज ए पावर टू अपॉइंट इंटरनल ऑडिटर्स एंड सेक्रेटेरियल ऑडिटर। डायरेक्टर इंटरनल ऑडिटर या सेक्रेटेरियल ऑडिटर को भी अपॉइंट कर सकता है। नेक्स्ट डायरेक्टर डिस्क्लोज। डायरेक्टर हैज ए टेक ए पावर टू टेक ए नोट ऑफ डिस्क्लोजर ऑफ डायरेक्टर्स इंटरेस्ट। डायरेक्टर्स इंटरेस्ट मतलब डायरेक्टर्स का कंपनी का साथ कंपनी में कौन सा इंटरेस्ट है, समझ में आ गया? दोनों का इंटरेस्ट के बारे में भी एक नोट डायरेक्टर्स ले सकता है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे पावर्स अंडर सेक्शन 179(3) गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे किसके बारे में? नेक्स्ट स्लाइड। डायरेक्टर्स हैज ए पावर टू बाय सेल इन्वेस्टमेंट। वो इन्वेस्टमेंट खरीद सकता है या बेच सकता है अंडर सेक्शन 179(3). नेक्स्ट दे हैव ए राइट टू और पावर टू इनवाइट और एक्सेप्ट रिन्यू पब्लिक डिपॉजिट। पब्लिक से डिपॉजिट ले सकते हैं, जैसे हम फिक्स डिपॉजिट बैंक में रखते हैं, कॉरपोरेट डिपॉजिट भी हम रख सकते हैं। पब्लिक से डिपॉजिट कंपनी एक्सेप्ट कर सकता है, जिसको हम बोल सकते हैं पब्लिक डिपॉजिट डायरेक्टर कैन एक्सेप्ट और रिन्यू। नेक्स्ट डायरेक्टर हैज टू रिव्यू और चेंज द टर्म एंड कंडीशंस ऑफ द पब्लिक डिपॉजिट। पब्लिक डिपॉजिट का टर्म कंडीशंस को भी बदल सकते हैं। डायरेक्टर हैज ए पावर टू अप्रूव क्वार्टरली, हाफ ईयरली और एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। उनका पावर है इस सब को क्या करने के लिए? अप्रूवल देने के लिए। एक बार डायरेक्टर्स अप्रूवल देंगे, ये सब प्रेजेंट होगा कंपनी का जनरल मीटिंग में। समझ में आ गया? नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। हाँ, कंपनी का पावर 79 में था, 80 में है, 81 में। तीन सेक्शन कंपनी का पावर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का पावर बता रहा था। पावर ऑफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एज पर सेक्शन 181, व्हाट इज द पावर? द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ ए कंपनी शैल एक्सरसाइज द फॉलोइंग पावर ओनली विद द कंसेंट ऑफ द कंपनी बाय ए स्पेशल रेजोल्यूशन। इसका मतलब, इसका मतलब नीचे में मैं जो जो चीज बोलूंगा वो काम डायरेक्टर कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले उनको शेयर होल्डर का मीटिंग बुलाकर रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, फिर जाकर वो लोग वो सब काम कर सकते हैं जो सब काम सेक्शन 181 में लिखा हुआ है। क्या क्या काम कर सकते हैं डायरेक्टर? स्पेशल रिजोल्यूशन डायरेक्टर शेयर होल्डर का लेकर, पहला काम है दे हैव ए पावर टू सेल लीज होल और सब्सटेंशियली होल ऑफ द अंडरटेकिंग। वो पूरा का पूरा बिजनेस को बेच सकते हैं या लीज कर सकते हैं, पूरा या सब्सटेंशियली होल मतलब 80-90% बिजनेस को सेल कर सकते हैं, लीज कर सकते हैं। बट ये करने के लिए उनको पहले शेयर होल्डर का परमिशन स्पेशल रेजोल्यूशन मीटिंग में लेना पड़ेगा। नेक्स्ट द डायरेक्टर्स हैज ए पावर टू इन्वेस्ट और अदरवाइज प्रीवियस लाइट में प्रीवियस ना दे हैव ए
they have a power to invest otherwise in trust securities the amount of compensation received by it as a result of any merger or amalgamation. इसका मतलब कोई कंपनी में मर्जर हुआ है या अमलगमेशन हुआ है. मर्जर मतलब दो कंपनी मिले हैं, एक कंपनी बनाया है, दो कंपनी मिल गए हैं, उससे जो पैसा आया है वो पैसे को किसी ट्रस्ट या सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करेंगे, करने का पावर डायरेक्टर्स के पास में है, लेकिन उससे पहले उसको शेयर होल्डर का परमिशन लेना पड़ेगा. नेक्स्ट स्लाइड. और क्या क्या दिया हुआ है 81 में, द डायरेक्टर्स हैज ए पावर टू बोरो मनी व्हिच विल एक्सीड द एग्रीगेट ऑफ पेड अप शेयर कैपिटल एंड फ्री रिजर्व. इसका मतलब आपका कंपनी का पेड अप शेयर कैपिटल 5 लाख है, फ्री रिजर्व 2 लाख है, 5 2 मिलकर 7 लाख है. आप 10 लाख रुपया उधार लेना चाहते हैं, कैपिटल है 7 लाख का, कैपिटल और रिजर्व मिलकर, लेकिन आप उधार लेना चाहते हैं 10 लाख रुपया, उससे ज्यादा, मतलब पेड अप कैपिटल और रिजर्व्स मिलाकर जितना पैसा है उससे ज्यादा पैसा अगर आप उधार लेना चाहते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पहले शेयर होल्डर का मीटिंग बुलाओ, फिर वहां पर इसको स्पेशल रेजोल्यूशन में पास करो, फिर ये काम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कर सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट इज टू रिमिट और गिव टाइम फॉर रीपेमेंट ऑफ एनी डेट ड्यू फ्रॉम डायरेक्टर. कोई डायरेक्टर हमसे कंपनी से लोन लिया है, 5 साल का लोन लिया था, अभी मांग रहा है और 5 साल दे दीजिए, मेरा थोड़ा तंगी है, पैसा नहीं दे पा रहा हूँ. इसका मतलब डायरेक्टर को कंपनी लोन दिया है और वो लोन का क्या बढ़ाना चाहता है, टेन्योर बढ़ाना चाहता है, अभी पेमेंट नहीं करना चाहता है. ये सीरियस मैटर है, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट मैटर है. इसको पहले किसमें डिस्कस किया जाएगा, शेयर होल्डर के मीटिंग में डिस्कस किया जाएगा, रिजोल्यूशन पास होगा, स्पेशल रिजोल्यूशन, वो लोग राजी होंगे तो डायरेक्टर्स के लोन के ऊपर टेन्योर बढ़ सकता है. नेक्स्ट स्लाइड. तो दो सेक्शंस गया, 79 का पावर गया, 80 का पावर गया, अभी पावर है सेक्शन 181 ऑफ द कंपनीज. सेक्शन 181 बोलता है अगर डायरेक्टर चाहते हैं किसी चैरिटेबल फंड में कंट्रीब्यूट करना तो कर सकते हैं, लेकिन अगर कितना एक बड़ा अमाउंट कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, बड़ा अमाउंट कितना है, 5% ऑफ एवरेज नेट प्रॉफिट ऑफ 3 ईयर्स. पिछले 3 साल का नेट प्रॉफिट जितना आता है उसका एवरेज से 5% या उससे ज्यादा का पैसा किसी चैरिटेबल ट्रस्ट को या फंड को देना अगर डायरेक्टर चाहता है दे सकते हैं, प्रोवाइडेड पहले शेयर होल्डर का मीटिंग बुलाओ, फिर वहां पर स्पेशल रेजोल्यूशन पास करो, फिर बोर्ड कैन डू ऑल दीज थिंग्स, कॉन्ट्रीब्यूशन चैरिटी वगैरह कर सकते हैं. नेक्स्ट. सो वी हैव डिस्कस्ड रिगार्डिंग डिफरेंट पावर्स ऑफ डायरेक्टर्स. We know the best movie Spider-Man. Spider-Man में एक अच्छा डायलॉग आता है, With great power comes great responsibility और great duties. जितना बड़ा पावर है उतना बड़ा responsibility या उतना बड़ा duties है. तो companies में अभी हम बात करेंगे What are the duties of a director? डायरेक्टर का क्या क्या ड्यूटीज है. पहला काम, पहला ड्यूटी, डायरेक्टर कुछ ऐसा काम नहीं करेगा जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में नहीं लिखा गया. डायरेक्टर क्या क्या काम करेगा एओए में लिखा गया है. एओए में जो चीज नहीं लिखा गया है डायरेक्टर वैसा काम नहीं करना चाहिए. सेकंड, डायरेक्टर ऑलवेज विल एक्ट इन गुड फेथ. ही विल ऑलवेज वर्क फॉर द बेनिफिट ऑफ द कंपनी, नॉट फॉर द सेल्फ बेनिफिट. नेक्स्ट, डायरेक्टर अपना जो भी काम करेगा उसमें रीजनेबल केयर, रीजनेबल स्किल, अपना जो हो सके अपना 100% देने की कोशिश करना चाहिए. नेक्स्ट स्लाइड. हाँ, डायरेक्टर कुछ ऐसे सिचुएशन में इन्वॉल्व ना हो जिससे कंपनी के साथ उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो. इसका मतलब आप एक चाय कंपनी में डायरेक्टर हैं तो आप खुद एक चाय कंपनी ना बनाएं तो इसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा. समझ में आ गया, इसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में ऐसा काम डायरेक्टर को नहीं करना चाहिए जैसे कंपनी के साथ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो. नेक्स्ट इज, उसी में हम बात कर रहे हैं उसी स्लाइड में, डायरेक्टर को कुछ ऐसा काम नहीं करना चाहिए जैसे कुछ उसको अनड्यू एडवांटेज उसको या उसके रिलेटिव को या उसके पार्टनर्स को या उसके एसोसिएट्स को हो कंपनी से. इस तरह का काम नहीं करना चाहिए और डायरेक्टर को अपना काम खुद करना चाहिए, अपना काम किसी और को असाइन नहीं करना चाहिए. बात समझ में आ गया, मैं नहीं हूंगा मेरे लिए ये डायरेक्टर का सब काम करेगा, ऐसा नहीं हो सकता है.
समझ पा रहे हैं, डायरेक्टर का ये सब काम करना पड़ेगा। अगर ये सब इसी हिसाब से डायरेक्टर लोग काम नहीं करते हैं, दे विल बी लाइबल। समझ में आ गया? तो अभी हम बात करेंगे लाइबिलिटी ऑफ द डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स का क्या क्या लाइबिलिटीज है। सो लाइबिलिटीज ऑफ द डायरेक्टर्स कैन बी क्लासिफाइड इनटू फोर पार्ट्स: लाइबिलिटी टू आउटसाइडर, लाइबिलिटी टू कंपनी, क्रिमिनल लाइबिलिटी, लाइबिलिटी फॉर द एक्ट ऑफ अदर्स। हम ये चारों स्टेप्स हम पढ़ेंगे क्या क्या लाइबिलिटी है डायरेक्टर्स। जनरली कंपनी का डायरेक्टर कंपनी का एजेंट है, मैं बताया था कंपनी का एजेंट के हिसाब से डायरेक्टर काम करता है। ओके अब जिस जब जब वो एजेंट की तरह काम करेगा तब उसका लाइबिलिटी नहीं आएगा, अगर वो एजेंट की तरह काम नहीं करता है लाइबिलिटी आएगा। तो फर्स्ट हम बात करेंगे लाइबिलिटी टू आउटसाइडर्स, तो फर्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट स्लाइड लाइबिलिटी टू आउटसाइडर्स, फर्स्ट पॉइंट, डायरेक्टर्स आर नॉट पर्सनली लाइबल टू आउटसाइडर्स फॉर एनी एक्ट डन बाय देम ऑन बिहाफ ऑफ द कंपनी, बिकॉज डायरेक्टर्स ऑफ द एजेंट्स ऑफ द कंपनी, वो पर्सनली लाइबल नहीं होंगे। अगर कुछ गड़बड़ी किए तो जाकर उनका लाइबिलिटी आएगा। तो नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट स्लाइड। तो कब डायरेक्टर पर्सनली लाइबल होगा अपने एक्ट के लिए? तो ये चार काम अगर डायरेक्टर्स करेंगे, ये तीन चार काम, तब जाकर वो पर्सनली लाइबल होंगे आउटसाइडर्स। आउटसाइडर उनसे डायरेक्टली पैसा मांगेंगे, कंपनी से नहीं। क्या क्या काम है? पहला काम, अगर वो कहीं अल्ट्रा वायरस ट्रांजेक्शंस करते हैं, मैं बताया था अल्ट्रा वायरस का मतलब क्या है, अल्ट्रा का मतलब बियॉन्ड, वायरस का मतलब पावर। वो जो पावर उनको नहीं दिया गया है, पावर तो मैं अभी बता रहा था 179, 80, 81, उसके अलावा और कोई काम कर रहे हैं, तो वो जो जो डायरेक्टर ये काम किए हैं, डायरेक्टर्स विल बी पर्सनली लाइबल फॉर ऑल अल्ट्रा वायरस ट्रांजेक्शन। अल्ट्रा वायरस ट्रांजेक्शन मीन बियॉन्ड पावर ट्रांजेक्शन। नेक्स्ट, डायरेक्टर जो भी काम करेंगे कंपनी का, कंपनी के नाम पर करेंगे। अगर वो लोग अपने नाम पर कोई भी काम कर रहे हैं, इफ द डायरेक्टर एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट इन देयर ओन नेम, तो वो लोग लाइबल होंगे आउटसाइडर्स को। नेक्स्ट, अगर डायरेक्टर कुछ गलती किए, फाउंड ऑफ गिल्टी और फ्रॉड, टॉट, ये सब काम किए, फ्रॉड किए, टॉट्स किए, तो उसके लिए वो लोग क्या होंगे? पर्सनली लाइबल होंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड, लाइबिलिटी टू द कंपनी। अगर अभी हम बात करेंगे डायरेक्टर्स कब लाइबल होते हैं कंपनीज के लिए, बात किए थे डायरेक्टर्स लाइबिलिटी टू आउटसाइडर्स, अभी कंपनी को भी हर्जाना देना पड़ेगा उन कुछ कुछ काम के लिए डायरेक्टर करेंगे। क्या क्या काम है? पहला काम, लाइबिलिटी फॉर अल्ट्रा वायरस ट्रांजेक्शन, मैं बताया था अल्ट्रा वायरस मीन्स बियॉन्ड पावर ट्रांजेक्शन, जो पावर में नहीं दिया गया है। सपोज डायरेक्टर्स लोग डिविडेंड दे दिया आउट ऑफ कैपिटल, मैं पढ़ाया था जब डिविडेंड डिक्लेयर्स रन किए थे, इंटरिम डिविडेंड दे दिए थे, प्रॉफिट नहीं हुआ था, इंटरिम डिविडेंड दे दिए थे, बाद में पता चला इस साल में लॉस हुआ है, तो उस टाइम में क्या होगा? उस टाइम से उनको हाथ से जेब से देना पड़ेगा कंपनी को, बिकॉज इट विल बी ट्रीटेड एज पेमेंट ऑफ डिविडेंड आउट ऑफ कैपिटल। सिमिलरली डायरेक्टर्स विल बी पर्सनली लाइबल फॉर देयर नेग्लिजेंस। समझ में आ गया? अगर वो कुछ नेग्लेक्ट किए, कुछ काम जानबूझकर, एक ऑर्डिनरी कॉमन प्रूडेंस में जो काम होना चाहिए उसके अलावा कुछ काम किए, नेग्लेक्ट काम किए, अपना ड्यूटीज में नेग्लिजेंस किए, उसके लिए वो पर्सनली लाइबल होंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट वन इज लाइबिलिटी फॉर ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और भरोसा तोड़ा। भरोसा किसका, कैसे भरोसा तोड़ सकते हैं डायरेक्टर? मिस एप्लीकेशन ऑफ द फंड्स ऑफ द कंपनी, कंपनी का फंड्स को मिस अप्रोप्रिएट किए, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ द एसेट्स, कंपनी का एसेट्स को जो जगह पर इन्वेस्ट होना चाहिए वो अलग जगह पर किए, उसमें ट्रस्ट टूटता है। ट्रस्ट किस किस के बीच में? ट्रस्ट है कंपनी का और डायरेक्टर के बीच में, और ये दोनों में अगर ट्रस्ट टूटा वो पर्सनली लाइबल होंगे। नेक्स्ट, लाइबिलिटी फॉर मिसफेसेंस। मिसफेसेंस मींस मिसकंडक्ट बाय द डायरेक्टर्स, कुछ मिसकंडक्ट किए और विलफुल मिसकंडक्ट किए, उसके लिए डायरेक्टर्स विल बी पर्सनली लाइबल। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड, अभी हम बात करेंगे क्रिमिनल लाइबिलिटी ऑफ द डायरेक्टर। व्हाट इज क्रिमिनल लाइबिलिटी? दो तरह का लाइबिलिटी होता है, सिविल लाइबिलिटी जहां पर पैसा देकर आपको छूट सकते हैं, क्रिमिनल लाइबिलिटी पैसा भी देंगे जेल भी जाएंगे। कौन कौन सा काम अगर डायरेक्टर करेंगे जेल जाएंगे, वो दो आर नोन एज क्रिमिनल लाइबिलिटीज। डायरेक्टर शुड नेवर इन्वॉल्व इन दिस सॉर्ट ऑफ लाइबिलिटीज। ओके, क्या क्या काम है? अगर डायरेक्टर अपना स्टैट्यूटरी ओब्लिगेशन को ठीक से फुलफिल नहीं कर रहे हैं,
स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशंस जो डायरेक्टर्स के हैं स्टैट्यूट में कंपनी एक्ट में लिखा गया है उसमें से खिलाफ भी करते हैं, पैसा भी दिया जाएगा डायरेक्टर से लिया जाएगा, प्लस हो सके तो उनको जेल भी खाना पड़ेगा। नेक्स्ट, द डायरेक्टर्स कैन ऑल्सो भी हेल्ड क्रिमिनल लाइबल फॉर फ्रॉड, कोई फ्रॉड किए, मिस एप्लीकेशन किए, एम्बर्जलमेंट ऑफ कंपनीज फंड किए, इसमें से डायरेक्टर के अगेंस्ट में आईपीसी लग जाएगा। आईपीसी मतलब इंडियन पिनल कोड। तो यहाँ पर पैसा तो देना पड़ेगा, जुर्माना भी होगा, जेल भी होगा। समझ में आ गया? नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड। हाँ, डायरेक्टर्स और डायरेक्टर के एक्ट के लिए लाइबल होंगे या नहीं? जनरली एक डायरेक्टर अपना एक्ट के लिए लाइबल होता है, लेकिन जो डिसीजंस कंपनी का बोर्ड मीटिंग में लिया जाता है उस डिसीजंस के लिए सारा बोर्ड का डायरेक्टर्स लाइबल होते हैं। आप बोलेंगे वो मीटिंग हुआ, वो मीटिंग में मैं गया नहीं, कौन गया नहीं, एक डायरेक्टर गया नहीं, वो जाए ना जाए वो फर्क नहीं पड़ता है। बोर्ड का मीटिंग हुआ, मीटिंग में कोरम हुआ, कोरम में डिसीजन हुआ, कोरम मीटिंग में कोरम है और डिसीजन से और डिसीजन सही तरह से सारा प्रोसीजर में हुआ, अगर उसमें कुछ गड़बड़ी होगा तो डायरेक्टर्स विल बी जॉइंटली लाइबल। हमें क्लियर? नेक्स्ट लिखा हुआ है सबसे बड़ा पॉइंट, इनकेस ऑफ ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, अगर भरोसा टूटता है डायरेक्टर्स विल बी जॉइंटली एंड सेवरेबली लाइबल। ब्रीच ऑफ ट्रस्ट में बताया था मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ द फंड्स ऑफ द कंपनी, इस केस में तो क्या होगा, ऑल डायरेक्टर्स विल बी जॉइंटली लाइबल एंड सेवरेबली लाइबल। इसका मतलब सारों से, सब लोगों से पैसा वापस लिया जाएगा, और किसी या नहीं तो अगर सब लोगों के पास पैसा नहीं, एक के पास है, उसी से भी पूरा भी लिया जा सकता है। डायरेक्टर्स आर जॉइंटली एंड सेवरेबली लाइबल। ओके, नेक्स्ट। तो इसी से हम डायरेक्टर्स का डिस्कशन कंप्लीट किए। अभी हम बात करेंगे, एक छोटा टॉपिक है मेंबर्स एंड देयर राइट्स। तो अभी हम मेंबर्स में 10-15 मिनट में मेंबर क्या है उसके बारे में बात करेंगे। नाउ प्लीज सी, देयर इज अ कंफ्यूजन बिटवीन टू वर्ड्स, वन इज मेंबर एंड अदर इज शेयर होल्डर्स। जनरली पीपुल यूज देम इंटरचेंजेबली, बट इन लॉ देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ए मेंबर एंड ए शेयर होल्डर। तो पहले हम देखेंगे शेयर होल्डर कौन है। शेयर होल्डर एक ऐसा आदमी है जो कंपनी को शेयर को होल्ड करता है, तो इज नोन एज शेयर होल्डर। शेयर होल्डर ना, आपके पास अगर शेयर है आप शेयर होल्डर से। लेकिन मेंबर कौन है, कंपनी में एक रजिस्टर होता है, उस रजिस्टर को बोलते हैं रजिस्टर ऑफ मेंबर्स। वो रजिस्टर ऑफ मेंबर में जिसका नाम लिखा गया है वो हो गया मेंबर्स। हमें क्लियर? सो शेयर होल्डर कौन है, जिसके पास शेयर है वो शेयर होल्डर से। तो रजिस्टर ऑफ मेंबर कौन है, कंपनी के रजिस्टर में मेंबर्स लिस्ट में जिसका नाम है उसको बोलते हैं रजिस्टर ऑफ मेंबर्स। समझ में आ गया? इंडिया का सिटीजन कौन है, हम सब इंडियन का सिटीजन है, लेकिन सब वोट दे सकते हैं क्या, नहीं। वोटर लिस्ट का रजिस्टर ऑफ वोटर्स होता है, जिसमें जिसका नाम लिखा गया है वो रजिस्टर ऑफ वोटर्स है, वो लोग ही वोट दे सकते हैं। बात समझ में आ गया? उसी तरह से कंपनी में एक रजिस्टर ऑफ मेंबर्स होता है, उस रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में जिसका नाम लिखा गया है वो सब मेंबर्स होते हैं। समझ में आ गया? घड़ी घड़ी कुछ लोगों का नाम कटता है, नया लोगों का नाम उस रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में चढ़ता है। समझ में आ गया? आज के डेट में ये रजिस्टर ऑफ मेंबर कंपनी मेंटेन नहीं करता है। क्यों मेंटेन नहीं करता है? आज के डेट में मोस्ट ऑफ द शेयर्स आर हेल्ड इन डीमैट फॉर्म। डीमैट फॉर्म मतलब डीमेटेरियलाइज्ड फॉर्म। तो डीमेटेरियलाइज फॉर्म में कंपनी का रजिस्टर कौन मेंटेन करता है? एनएसडीएल सीडीएसएल। इसका मतलब आप अगर किसी कंपनी का शेयर डीमैट फॉर्म में रखे हैं तो आप उस कंपनी का मेंबर है ही है, कोई मतलब ये नहीं है। तो आज के डेट में द बेनिफिशियल ओनर इन केस ऑफ डिपोजिटरी शेयर्स आर द मेंबर्स ऑफ द कंपनी। हमें क्लियर? समझ में आ रहा है क्या? नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड। ओके, तो मेथड्स ऑफ बिकमिंग ए मेंबर, आप एक कंपनी का मेंबर कैसे बन सकते हैं। पहला कि सब्सक्राइबिंग टू द मेंबर्स,
मेमोरेंडम में बताया था, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में एसोसिएशन क्लॉज है, एसोसिएशन क्लॉज में जो जो लोग नाम और पता लिखे हैं और साइन किए हैं दे बिकम द फर्स्ट मेंबर ऑफ ए कंपनी। कंपनी का पहला मेंबर कौन है जो सब्सक्राइब किए हैं मेमोरेंडम को। फिर आप किसी कंपनी में अप्लाई करके आपको अगर शेयर अलॉट हो जाए और आप उस कंपनी का शेयर अलॉट हो गया, आपका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में चढ़ गया, आप मेंबर बन गए। तो नेक्स्ट आज के डेट में इफ यू होल्ड द शेयर्स इन डीमैट फॉर्म ऑफ एनी कंपनी, डीमैट मतलब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में किसी भी कंपनी का शेयर आप रखे हैं तो आप मेंबर्स। या नहीं तो कोई आदमी आपके नाम पर शेयर ट्रांसफर कर दे तो आप रजिस्टर्ड मेंबर्स बन सकते हैं। या नहीं तो आपके पिताजी के पास शेयर था, पिताजी ऊपर गुजर गए तो वो शेयर आपके नाम पर आ गया, तो आ गया, जिसको बोलते हैं ट्रांसमिशन ऑफ शेयर। ट्रांसमिशन ऑफ शेयर मींस ट्रांसफर ऑफ शेयर बाय लीगल मींस आप क्या बन सकते हैं, मेंबर बन सकते हैं। नेक्स्ट बाय एक्विसेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आप कंपनी का मेंबर नहीं है लेकिन लोगों को दिखाते हैं मैं मेंबर जैसा हूं तो भी मेंबर हो जाएंगे, समझ में आ गया। इसको बोलते हैं स्टोपेल, जैसे पार्टनर बाय स्टोपेल समझे थे ना, बाय एक्विसेंस आल्सो यू कैन बी ए मेंबर ऑफ ए कंपनी फॉर लाइबिलिटी पर्पज ओनली। अगर पैसा देना पड़ेगा आपसे लिया जाएगा आपको मेंबर मानकर, समझ में आ गया। नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन, टर्मिनेशन ऑफ मेंबरशिप, आपका मेंबरशिप कैसे खत्म हो जाएगा, कैसे खत्म हो जाएगा। आप अगर कंपनी का शेयर किसी को ट्रांसफर कर दे तो मेंबरशिप खत्म हो जाएगा, आपका शेयर अगर फॉरफिट हो जाएगा तो मेंबरशिप खत्म हो जाएगा, आप अगर अपना शेयर को सरेंडर कर दे तो मेंबरशिप खत्म हो जाएगा, अगर आपका अगेंस्ट में कोर्ट बोलेगा आप मेंबर नहीं रहेंगे, एनसीएलटी बोलेगा तो आप क्या हो जाएगा, मेंबरशिप खत्म हो जाएगा, आप अगर इंसॉल्वेंट बन गए तो आपका शेयर ऑफिशियल असाइन के पास चला जाएगा, जिसको बोलते हैं ट्रांसमिशन ऑफ शेयर में आपका मेंबरशिप खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड, आप अगर अपना कंपनी का साथ जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो कॉन्ट्रैक्ट को रिक्विडेट कर दिए तो मेंबरशिप खत्म हो जाएगा। आपके पास अगर रिडीमेबल प्रिफरेंस शेयर से और टर्म खत्म हो गया, रिडीम हो गया, तो वो भी मेंबरशिप खत्म हो जाएगा। आपके पास शेयर से लेकिन कंपनी बायबैक स्कीम लाया, आप अपना शेयर को बायबैक में कंपनी को दे दिए तो अपना आपका शेयर अगर बायबैक हो गया, कंपनी खुद अपना शेयर खरीद लिया आपसे, तो उसको मेंबरशिप खत्म हो जाएगा। अगर कंपनी बंद हो गया, वाइंडिंग अप हो गया, तो मेंबरशिप खत्म, कंपनी तो नहीं है, मेंबरशिप कहां से आएगा। कंपनी अगर बंद हो गया तो आपका मेंबरशिप भी खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड, सो वी आर डिस्कसिंग रिगार्डिंग मेंबर्स एंड शेयर होल्डर्स। मैं बताया था देयर आर सर्टन पर्संस, देयर मे बी अ पर्सन हु इज अ शेयर होल्डर बट कैन इज नॉट ए मेंबर, बट देयर आर मेनी मेंबर्स हु आर नॉट शेयर होल्डर्स। आप शेयर होल्डर ना होकर भी कंपनी का मेंबर बन सकते हैं, आप शेयर होल्डर होकर भी कंपनी का मेंबर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि आपका नाम अगर रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में नहीं है तो क्या हो जाएगा, आप मेंबरशिप आपके पास नहीं है। बात समझ पा रहा है क्या? तो देयर आर सर्टन पर्सन केसेस वेयर ए पर्सन इज नॉट ए शेयर होल्डर बट ए मेंबर्स, व्हाट आर दो सिचुएशन वी विल सी इन द नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट स्लाइड, सो मेंबर्स विदाउट बीइंग शेयर होल्डर्स, आप कहां पर कंपनी का मेंबर बनेंगे लेकिन शेयर होल्डर नहीं, क्या क्या केस हो सकता है। पहला, इफ यू आर ए सिग्नेटरी टू द मेमोरेंडम, मैं बताया था फर्स्ट मेंबर कौन होते हैं, कंपनी का मेमो में जो साइन किए होते हैं वो होते हैं फर्स्ट मेंबर। लिस्ट बी कंट्रीब्यूटरी, कंपनी अगर बंद हो जाता है, बंद होने से एक साल पहले जो जो पार्टली पेड ऑफ शेयर ट्रांसफर किए हैं उसको बोलते हैं लिस्ट बी कंट्रीब्यूटरी, तो उनसे अगर पैसा ठीक नहीं होता है उनको मेंबर मानकर, पास्ट मेंबर को मेंबर मानकर पैसा वापस लिया जाता है, उसको बोलते हैं लिस्ट बी कंट्रीब्यूटरी। वो अभी शेयर होल्डर नहीं है फिर भी कंपनी का मेंबर हो सकते हैं। नेक्स्ट, गारंटी कंपनी में, मैं बताया था गारंटी कंपनी में कोई शेयर होल्डर नहीं होते हैं, सब लोग क्या होते हैं, मेंबर होते हैं। मेंबरशिप बाय एक्विसेंस में बताया था स्टोपिल, आप मेंबर नहीं है लेकिन दिखाते हैं जैसे कंपनी का मेंबर है तो लाइबिलिटी पर्पज में आप मेंबर हो सकते हैं। ट्रांसफर ऑफ शेयर, आप कंपनी में शेयर ट्रांसफर कर चुके हैं लेकिन आपका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर से कटा नहीं है फिर भी आप मेंबर हो सकते हैं। नेक्स्ट, बाय एन ऑर्डर ऑफ डिक्री ऑफ कोर्ट ऑफ लॉ, कोर्ट ऑफ लॉ मतलब एनसीएलटी कुछ लोगों को बोलता है आपके कंपनी का मेंबर से,
तो मेंबर होंगे. नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड. नाउ एक कंपनी में कौन कौन मेंबर हो सकता है. अच्छा, क्या ने माइनर भी एक मेंबर ऑफ ए कंपनी. मैं बताया था माइनर के पास कॉन्ट्रैक्ट करने का राइट्स नहीं है. माइनर कैन नॉट बी, सो माइनर कैन नॉट बी ए मेंबर ऑफ ए कंपनी. नेक्स्ट, एक कंपनी दूसरे कंपनी में मेंबर हो सकता है क्या. यस, वन कंपनी कैन बी ए मेंबर ऑफ अनदर कंपनी प्रोवाइडेड उस कंपनी का मेमोरेंडम में लिखा गया होगा मेरे पास राइट है किसी दूसरे कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए. सो वन कंपनी कैन बी ए मेंबर ऑफ अनदर कंपनी but minor cannot be a member of a company. Next slide. Can a partnership firm be a member? Now partnership firm do not have an artificial legal personality. So partnership firm का कानून के आंख में कोई क्या नहीं है, कोई एग्जिस्टेंस नहीं है. So partnership firm cannot be a member of a company. But कंपनी एक्ट बोलता है सेक्शन 8 कंपनी. सेक्शन 8 कंपनी क्या है, लाइसेंस्ड कंपनी में एक पार्टनरशिप फर्म मेंबर बन सकते हैं. नेक्स्ट, एलएलपी. एलएलपी आज के डेट में नया टाइप का पार्टनरशिप आया है, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप. एलएलपी में एलएलपी का लीगल एग्जिस्टेंस है, समझ में आएगा. अगर एलएलपी का लीगल एग्जिस्टेंस है, इट्स एन आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, सो एलएलपी और लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप्स कैन बी ए मेंबर ऑफ ए कंपनी. नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड. ट्रस्टी, हाँ ट्रस्टी कोई मेंबर बन सकते हैं. नेक्स्ट, जॉइंट शेयर होल्डर. व्हाट इज जॉइंट शेयर होल्डर. मैं और मेरा बीबी दोनों मिलकर रिलायंस कंपनी में क्या किए हैं, शेयर के लिए अप्लाई किए हैं. तो शेयर का नाम किसके नाम पर शेयर है, मेरे नाम पर है, मेरे बीबी के नाम पर, दोनों के नाम पर. अगर पब्लिक कंपनी है तो हम दोनों मेंबर हैं, समझ में आ गया. तो जॉइंट होल्डर विल बी ट्रीटेड एज डबल मेंबर इन केस ऑफ ए पब्लिक कंपनी. लेकिन अगर ये प्राइवेट कंपनी है, जॉइंट शेयर होल्डर्स एक मेंबर गिना जाएगा, उसको क्या नहीं गिना जा सकता है, उसको दो गिना नहीं जा सकता है, समझ में आ गया. जॉइंट शेयर होल्डर्स मेंबर हो सकते हैं, पब्लिक कंपनी में दो मेंबर उसको गिना जाता है, प्राइवेट कंपनी में एक मेंबर गिना जाता है. नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड. व्हाट आर द राइट्स ऑफ ए मेंबर. एक मेंबर का क्या क्या राइट्स है. कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स को देख सकता है मेंबर. कंपनी का कॉर्पोरेट जो फंडामेंटल स्ट्रेटेजिक डिसीजन मीटिंग में लिया जा सकता है, उस डिसीजन में भाग ले सकता है मेंबर. वोट कर सकता है मेंबर. ही कैन पार्टिसिपेट इन ए जनरल मीटिंग. ही कैन अपॉइंट डायरेक्टर्स. ही हैज ए राइट टू एक्सेस टू अकाउंट्स ऑफ द कंपनी. ही कैन पार्टिसिपेट इन द प्रॉफिट्स ऑफ द कंपनी बाय टेकिंग डिविडेंड्स. ही हैज ए मेंबर हैज ए शेयर होल्डिंग राइट्स. शेयर होल्डिंग राइट्स मतलब उसके पास शेयर सर्टिफिकेट होगा, वो अपना शेयर को किसी नाम पर ट्रांसफर कर सकता है. वो राइट शेयर पाने के लिए हकदार होता है. उसको बोनस शेयर मिलने के लिए वो हकदार होता है. वो अगर कंपनी में ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट होता है तो ए मेंबर कैन गो टू ए कोर्ट ऑफ लॉ एंड एनसीएलटी एंड टेल दैट ये डायरेक्टर लोगों को रिमूव करो पहले, समझ में आ गया. तो डायरेक्टर्स रिमूवल के लिए भी मेंबर एप्लीकेशन ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट केस में कहां पर एनसीएलटी के पास जा सकता है. दिस आर द राइट्स ऑफ ए मेंबर. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. हाँ, व्हाट आर द लायबिलिटीज ऑफ ए मेंबर. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. मैं बताया था तीन तरह का कंपनी होता है. अनलिमिटेड कंपनी, कंपनी लिमिटेड बाई गारंटी एंड कंपनी लिमिटेड बाई शेयर. अनलिमिटेड कंपनी में आप अगर एक मेंबर हैं तो आपका लायबिलिटी अनलिमिटेड है. अनलिमिटेड मतलब जब तक कंपनी का, इफ द कॉर्पोरेट एसेट्स आर नॉट सफिशियंट टू मेक पेमेंट टू द क्रेडिटर्स, योर पर्सनल एसेट्स कैन बी क्लेम्ड बाय द क्रेडिटर्स. अगर कॉर्पोरेट एसेट सफिशियंट नहीं होता है, पर्सनल प्रॉपर्टी क्लेम हो सकता है अगर आप मेंबर हैं किसका, एक अनलिमिटेड कंपनी. अगर आप मेंबर है एक गारंटी कंपनी का तो आप जितना पैसे का गारंटी दिए हैं उतना आपका लाइबिलिटी होगा. तो इनके सब पे गारंटी कंपनी, योर लाइबिलिटी इज लिमिटेड अप टू द गारंटी अमाउंट गिवन बाय यू, समझ में आ रहा है. जितना गारंटी दिए हैं उतने के लिए आपका लाइबिलिटी है. नेक्स्ट, अगर आप मेंबर हैं एक कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स. लिमिटेड बाय शेयर्स मतलब वहां पर आपका लाइबिलिटी लिमिटेड है जितना ऑन पेमेंट अमाउंट ऑफ शेयर्स है. मैं रिलायंस कंपनी का एक शेयर खरीदा हूं, उसका फेस वैल्यू 100 रुपया है.
और रिलायंस मुझसे 80 रुपया अभी तक ले चुका है, तो कितना नहीं लिया है, 20 रुपया नहीं लिया है, कॉल नहीं किया है, जितने का कॉल नहीं किया है, अगर कंपनी बंद हो गया वही 20 रुपया ही मुझसे मांग सकता है, उससे 1 पैसा ज्यादा नहीं मांग सकता है, अगर इट्स इन केस ऑफ ए कंपनी लिमिटेड बाई शेयर। विथ दिस वी कंप्लीट आवर डिस्कशन ऑफ टूडे। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड। थैंक यू फॉर पेशेंट लिसनिंग। सर, वुड यू परमिट मी टू ऐड समथिंग टू व्हाटएवर यू हैव सेड? हाँ सर, सर निश्चिंत हो, सीओ सर। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सर। राइट नाउ सर हैज टोल्ड यू अबाउट सेक्शन 8 कंपनी। अर्लियर अंडर इंडियन कंपनीज एक्ट 1956, दिस कंपनीज वर नोन एज सेक्शन 25 कंपनी। प्लीज रिमेंबर वन थिंग, सेक्शन 8 कंपनीज आर कंपनीज which are formed for charitable purpose only, they don't have any profit motive. One point, clear. Second point is that another type of directors are there, not that significant, but for your academic interest, I'm telling you, that is small shareholders direct. In a company, when the small shareholders feel that their rights are not protected by the company, they can write to the company to take one from them as the small shareholders director. This in the rarity cases it happens. Who is a small shareholder? First, a small shareholder is one who has got a shareholding of up to 20,000 rupees. That is 20,000 or below. If anybody has got more than 20,000 rupees, he cannot be termed as a small shareholder. And if 1,000 of such small shareholders give a notice in writing, or 10% of such shareholders, whichever is less, give a notice to the company, their rights are not protected, so a small shareholder directors may be appointed, then it can be taken care of. Another important thing is that corporate veil. Corporate veil, sir, has discussed. What is corporate veil? Please remember, we have discussed that company is a legal entity, and directors act as agents on behalf of the company or authorized person, whatever it is. But you cannot conceal your identity behind a screen or behind a veil to safeguard your vested interest on the under the pretext that it is the company on whose behalf I have acted. No, you cannot do like that. Who has the right to lift the veil? The court has adequate right, ample power to lift the veil and to know who are the real persons, natural persons behind this particular fraud or something. If any fraud is committed in a company, then the court has a right to lift the veil and to identify the persons who are responsible for the fraud, and they will be taken to task. One bright example is Satyam. In Satyam, what happened? PricewaterCoopers, the connivance with the Ramlingam Raju, the promoter of Satyam, they have manipulated the balance sheet. Okay, so the corporate veil was lifted, and Ramlingam Raju was brought to the front with the statutory auditor firm, that is PricewaterCoopers, PricewaterhouseCoopers, and they put under scanners. Now still the case is going on, and for Satyam fraud, Metis shares prices were also affected, and ultimately Satyam was taken over by Tech Mahindra. So these 3 or 4 things I wanted to highlight. Some of you have a question also, and I have answered in the chat box. Is there any question left, Hirot, or any learner who wants to ask any question relating to the topic, you can ask. Sir, there is a question, sir. Please. Sir, the question is, a person can be a director in how many companies? Yes, sir. I believe it is 20, but Dr. Mishra can correct me. Hello, is it the question to me? It's a 20. Yes, sir. 20. I told 20, but it was the question to you.
under 20. certain circumstances, Circumstances it it can can be increased, increase. But it's 20. 20. Any other question? Today I first thank you the learners. The number was actually encouraging. So disciplined, I must thank you all. I think Nishant has not told anyone to mute the mic or stop presenting. These two things happen. Okay, now such a disciplined lot and encouraging lot also. Thank you very much, learners, for joining this online class today. And sir has taken a great pen. We have exceeded the time limit also. And it was really, I must not speak before him, it was really marvelous and fantastic lecture. And the beauty of the particular lecture is that time management. He could complete at least 6 to 7 sessions class in one session. That is 1 hour 30 minutes. It is a great going for him. Thank you very much, sir, for honoring our request. And thank you very much. My pleasure. We will be depending on you, and we will not leave you so easily. And time management, you have to come. For our learners, thank you, learners. And I would like to request my colleague KC Maharana to speak few lines before we come to an end. Thank you, sir. And I also want to give a very special thanks to our learners. So because of their patient hearing, and now actually I am getting a lots of messages. Thank you, sir. Thank you, sir. We are really enjoying the class. Great class. Thank you to all. So many encouraging message. And I would like to thank Biswaranjan Mishra, sir. All credits goes to him, actually. And so nicely presented by Biswaranjan, sir. And I also learned a lot. And thank you, sir. And thank you, Prithviraj, sir. And all the learners, thank you for joining, and thank you for a patient hearing, and thank you, Nishant. And this is an official announcement for closing of the session. And Amit also deserves. Thank you all. Thank you, thank you all. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, Amit. And all the learners can. There is a form in the chat box, and requesting all the learners to please fill it up before leaving the session. Thank you. Thank you, Kirot. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Now you can, we can de-link from the link. I once again thank you, Dr. Mishra, for a lively lecture. Thank you very much. Thank you.